could fix it, I could fix it for you. But instead I'll be right here coming through. Perfect paradise, tearing at the sea.
the chemicals. Too fast to prepare for this. Tripping in the world could be dangerous. Everybody circling as vultures. Negative, nepotist. Everybody waiting for the fall of man. Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they could be the one. I was born to run, I was born for this. Whip, whip, run me like a racehorse. Pull me like a ripcord. Break me down and build me up. I wanna be the slip, slip. Word upon your lip, lip. Rather that you rip, rip. Break me down and build me up. Whatever it takes. On to the visual, I wanna be invisible. Looking at my ears like I'm out of dumb. Everybody needs to be a part of them. Never be enough, I'm the prodigal son. I was born to run, I was born for this. Whip, whip, run me like a racehorse. Pull me like a ripcord. Break me down. Hypothetical, working out of something that I'm proud of. Out of the box, an epoxy to the world and the vision we've lost. I'm an apostrophe. I'm just a symbol to remind you that there's more to see. I'm just a product of the system of catastrophe. And yet a masterpiece. And yet I'm half dead.
lines with the cravings. I happily leave the body of my soul to be a part of me. I do what it takes, whatever it takes. Will you hold the line when every one of them is giving up and giving in? Tell me, in this house of mine, nothing ever comes without a consequence or cost. Tell me, will the stars align? Will heaven step in? Will it save us from our sin? Will it? 'Cause this house of mine, stand strong. That's the price you pay. Leave behind your heart and cast away. Just another product of today. Rather be the hunter than the prey. And you're standing on the edge, face up, 'cause you're a natural. A beating heart of stone. You gotta be so cold to make it. Somebody, let me see the light within the dark trees shadowing what's happening. Looking through the glass, find the wrong within the past, knowing we are the youth. Caught until it bleeds out of wood without the peace, face a bit of the truth. Yeah, you're a natural.
'cause I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Waiting on this for a while now, paying my dues to the dirt. I've been waiting to smile, eh? Been holding it in for a while, eh? Take you with me if I can. Been dreaming of this since a child. I'm on top of the world. I've tried to cut these corners, try to take the easy way. Down tonight. So many sleepless nights where you were waiting up on me. Well, I'm just a slave unto the night. Now remember when I told you that's the last you'll see of me. Remember when I broke you down to tears. I know I took the path that you would never want for me. I gave you hell through all the years. So I- But now I tell a single truth. There's you in everything I do. Now remember when I told you that's the last you'll see of me. Remember when I broke you down to tears. I know I took the path that you would never want for me. I gave you hell through all the years. So I I'm wrong, I've walked that road before and left you on your own. And please believe them when they say that it's left for yesterday and the records that I play. Please forgive me for all I've done. So I've been my life, I've been my life.
pumping the blood. We were the flood, we were the body and two lives, one life. Sticking it out, letting you down, making it right. Seasons, they will change, life will make you go. Change will make you cry, cry, cry. Everything is temporary, everything will slide. Love will never die, die, die. I know that ooh, birds fly in different directions. Ooh, I hope to see you again. Sunsets, sunrises, living the dream, watching the leaves, changing the seasons. Some nights I think of you, reliving the past, wishing it lasts, wishing and dreaming. Seasons, they will change, life will make you grow, death can make you hard. Steal you want me.
आजा आजा जिंद शामी गाने के तले है आजा जरी वाले नीले आसमाने के तले है जय हो नच कोयलों पे रात बिताई है अखियों की नींद मैंने फूकों से उड़ा दी गिल गिल तारे मैंने उंगली जलाई है जमाल मलिक गरमा गरम चाय देने वाला फ्रॉम मुंबई लेट्स प्ले कौन बनेगा करोड़पति I love you.
पग प्यारे दंगल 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 सूरज तेरा चढ़ता ढलता गर्दिश में करते हैं तारे दंगल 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 माँ के पेट से मरघट तक है तेरी कहानी पग पग प्यारे दंगल दंगल Subscribe now. कुछ पाने की हो आस आस कोई अरमा हो जो खास खास आशाएं हर कोशिश में हो बार बार करे दरियाओं को आर पार आशाएं तूफानों को चीर के मंजिलों को छीन ले आशाएं मुश्किल नहीं कुछ
रेहान, 8 दिन के अंदर अंदर तुम पाकिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक करने जा। Guys, settle down, take seat. We are starting in 2 minutes. Settle down, we are starting. Get ready, we are starting now. वापस बता रहा हूँ, बैठ जाइए. अगर आप खड़े हैं तो अपनी चेयर लेके बैठ जाइए. हम लोग अभी स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो अपनी चेयर पे बैठ जाइए, तैयार हो जाइए. हम लोग अभी चालू करने जा रहे हैं इवेंट. Good morning. Hello, good morning. एक बार फिर से कोशिश करेंगे. नहीं नहीं, एक बार फिर से. हम सबको शायद कोविड में घर पे रह के सिर्फ प्रिटेंड करने की आदत हो गई कि हम लिप्स घुमाते हैं, लोगों को लगता है कि हम कुछ बोल रहे हैं. तो एक बार फिर शुरू करते हैं. गुड मॉर्निंग. आप सबको कैसा लग रहा है बाहर आके, क्योंकि हमारा तो ये पहला फिजिकल इवेंट है पूरे 2 साल बाद. आप सबको कैसा लग रहा है? ये कितना अच्छा लग रहा है मुझे थोड़ी देर में पता चलेगा. जब हम कुछ डांसर्स वगैरह स्टेज पे बुलाएंगे तब आपकी एनर्जी से शायद मुझे ज़्यादा पता चलेगा कि कितना अच्छा लग रहा है. मेरा नाम आरजू शाह है और मैं बहुत खुश हूँ कि मैं आज आप सबको यहाँ फिजिकल स्टेज पर आके मिल सकती हूँ. इतनी खुशी मुझे पता नहीं मुझे लास्ट टाइम कब हुई थी, क्योंकि मैंने ना जब 5 साल पहले आरफीन के साथ ये अपनी जर्नी की शुरुआत की थी, मेरा सिर्फ एक ही रीज़न था शुरुआत करने का. मुझे लोगों से बात करने में, लोगों की मदद करने में, लोगों से मिलने में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी थी. यहाँ पे कितने लोग इसीलिए आज आए हो कोच टू फॉर्च्यून? क्योंकि आपको लोग बहुत पसंद है. ज़िंदगी में कुछ ऐसा करना है, बस लोग होने चाहिए. हाथ उठाइए अपना. अच्छा, पूरी रूम ही वैसी है हमारी. तो बड़ा लोगों को मिलने में, लोगों से बात करने में इंटरेस्ट था. क्या कर सकते हैं पता नहीं. पढ़ाई वढ़ाई की, कुछ थोड़ा काम वाम शुरू किया. फिर एक दिन किसी ने बोला आरफीन खान का इवेंट ना बहुत अच्छा होता है, जाके अटेंड करो. यहाँ पे कितने लोग किसी और के कहने पे आए हो. ऐड से ज़्यादा आपको किसी ने रेफर किया, बोला आरफीन खान जाके सुनो देखो. मैं इन लोगों में थी. किसी ने मुझे आके बोला आरफीन खान का इवेंट अटेंड करो, तुम्हारी लाइफ चेंज हो जाएगी. तो मैं आ गई ऐसे ही एक फिजिकल रूम में, कहीं पीछे कोने में जाके बैठी थी, नोट्स बना रही थी. आरफीन स्टेज पे आए जैसे आ जाएंगे, और आरफीन ने स्टेज पे आते ही सबसे पहली चीज़ ये बोली, अगर आपको लगता है कि मैं आपकी ज़िंदगी बदलने आया हूँ तो आप रॉन्ग रूम में हो. मैंने बोला अभी बैग उठाते हैं, घर चलते हैं, मुझे तो ज़िंदगी बदलने में बहुत इंटरेस्ट था. ये बोल रहे कोई ज़िंदगी विंदगी नहीं बदलती. उनने बोला मैं तो नहीं बदल सकता. कौन बदल सकता है? तो आज यहाँ पे आपकी लाइफ में एक चेंज लाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? आरफीन की, मेरी, आपके कोचेस की या आपकी? मैं ये सोच के फिर पूरा दिन रूम में बैठी. मैंने देखा आरफीन बात कर रहे थे. मैं आपको बता नहीं सकती वो एक्सपीरियंस क्या होता है आरफीन को स्टेज पे देखने का, आप खुद एक्सपीरियंस करोगे. मैं रूम में बैठी थी, मैं लोगों को सुन रही थी, लोगों की स्टोरीज सुन रही थी. जैसे आप कोचेस को मिल रहे हो, मैं भी मिल रही थी. स्टेज पे कुछ लोग आ रहे थे, उन्हें देख के बड़ा फैसिनेशन हो रहा था कि कैसे कर लेते हैं ये लोग, कैसे बातें कर लेते हैं. अगर मैंने ज़िंदगी में ऐसा कुछ कर लिया और ये मेरा प्रोफेशन हो तो इससे बेटर मेरे लाइफ में कुछ नहीं हो सकता. आप में से कितने लोग जो अभी काम कर रहे हो, बिजनेस, जॉब, जो भी हो, कर तो रहे हो, शायद पैसे भी कमा रहे हो ठीक ठाक, पर आपको पता है कि ज़िंदगी इससे तो कुछ ज़्यादा है. ज़िंदगी यहाँ ख़त्म नहीं होती. आपको पता है कुछ और है ज़िंदगी में, और वो ढूंढने के लिए आप यहाँ आए हो इस रूम में. हमारे बीच बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ है. तो मैं भी बैठी पूरा दिन रूम में, आरफीन को सुना. दिन के अंत में आरफीन ने बताया कि मैं आपकी मदद कर सकता हूँ कोच बनने के लिए.
ड्रीम कम ट्रू अपॉर्चुनिटी यही तो चाहिए था. आरफीन ने बता भी दिया हो सकता है, मदद भी कर सकते, सब कुछ पॉसिबल है. पर फिर क्या आता है मन में, किसी को पता है क्या आता है? कर पाऊंगी नहीं कर पाऊंगी, एक डर आता है मन में जो फिर ये बोलने लगता है आरफीन सही, सब सही, पर अगर मुझसे नहीं हो पाया तो वो बस मुझसे नहीं हो पाया से मैं रूम में बैठी रही. शायद पता नहीं क्या सही था उस दिन में, मैंने खुद को एक मौका दिया. मैंने बोला आरजू करके तो देखते हैं, सोचा करके देखते हैं. 5 साल हो गए आज आपके सामने खड़ी हूँ. जब पहली बार वो उस रूम में बैठी थी ना, किसी और को सुन रही थी, तब लगा लाइफ की सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी ये होगी कि मैं कभी आरफीन खान के स्टेज पर रहूँगी. इसीलिए नहीं क्योंकि ये मेरे लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी, बट ये इसीलिए क्योंकि इतना बड़ा प्रिविलेज होगा कि मैं उस इंसान के बारे में आपसे बात कर पाऊँगी जिन्होंने मेरे ज़िंदगी में आज तक सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया है. शायद बातों से नहीं, शायद मिलके नहीं, पर मुझे एक उम्मीद दिखा के. किसी को ऐसा लगता है कि आपने इतने साल अपनी वो रूटीन ज़िंदगी में निकाल दिए है कि अब जब कोई आपको आके बोलता है कि इससे बेटर हो सकता है, आप सुबह उठ के काम पे जा सकते हो खुश होके, आप पैसे कमा सकते हो क्योंकि आपको मज़ा आ रहा है वो करने की. बात लगती है कि कहाँ ऐसा सब हो सकता है. किताबी बातें, मोटिवेशनल स्पीकर यूट्यूब पे बोलते हैं, पर लाइफ में तो ये सब नहीं हो पाता. किसी को ऐसा लगता है मन में? वीर कैसे, आप कैसे हाथ उठा सकते हो? मुझे ऐसा लगता था ये रूम में कि ये सब किताबी बातें हैं, मुझसे तो नहीं हो पाएगा कभी. पर उस इंसान ने आज मेरे लिए ये पॉसिबल किया है और आप आज उन इंसान से मिलने वाले हो. पर मिलने के पहले क्या हम थोड़ी एनर्जी बढ़ा सकते हैं रूम में? देखो कोविड में हम सबकी एनर्जी कहीं थोड़ी छुप गई है, तो आज हम ना ये रूम में एनर्जी एक्सपीरियंस करेंगे, लोगों की, असली लोगों की. आप सब रेडी हो? एक कमिटमेंट दीजिए मुझे कि अपना 100% दोगे. डांस कॉम्पिटिशन नहीं है, मुझे तो नहीं आता, डांस इंडिया डांस भी नहीं है, बस आपको ना खुल के खुद को एक्सपीरियंस करना है. क्योंकि आज के दिन का एक रूल है, सब नोट्स बना रहे हो, नहीं दिख रहा मुझे, एक नोट पे लिखो, 100% खुद का देना है आज हर चीज़ में, 100%, 95 नहीं, 96 नहीं, 99 नहीं, 100%. उसकी शुरुआत करेंगे हम डांस करके. फिर मैं आपसे थोड़ी देर बात करूंगी. अगर आपको चाहिए कि आरफीन स्टेज पे आए, वो रूम में पीछे तो है, पर अगर आपको चाहिए कि वो स्टेज पे आए, तो उसके लिए आपको मुझे वैसी एनर्जी बतानी पड़ेगी जो आपने कभी नहीं बताई. क्योंकि ऐसी एनर्जी से मैं आरफीन को जूम पे भी नहीं बुलाऊंगी. यहाँ पे स्टेज तो बहुत दूर की बात रही, जूम पे भी नहीं आएंगे आरफीन. तो सारे हम बहुत अच्छे डांसर्स लेके आए आप सबको एंटरटेन करने के लिए और आप सबको नचाने के लिए. खड़े हो जाओ प्लीज, एवरीबॉडी स्टैंड अप, स्टैंड अप, स्टैंड अप, स्टैंड अप, स्टैंड अप. ओके, क्या हमें थोड़ा म्यूजिक मिल सकता है? सब ताली तो बजा ही सकते हैं रूम में साथ में. तू कर दीजिए मैं क्वीन सानी विक्टोरिया, तू कंटी बिग बैन दी पूरा लंदन ठुमकदा ओ जदों नचे. ओके ओके प्राची, एक मिनट. अच्छा मुझे एक बात बताइए, ये आपका 10% था, 5% था, 20% था, 30% था, कितना परसेंट था? हाँ, 10, 20. इस बार 100 ट्राई करेंगे वापस सब मिलके. एक स्टेप, सब ताली बजा सकते हो मेरे साथ 100% देके खुद का बेस्ट एनर्जी के साथ. म्यूजिक लंदन ठुमकदा तू घंटी बिग बैन दी पूरा लंदन ठुमकदा ओ जदों नचे बैन दी पूरा लंदन ठुमकदा. लगते भी चादर उनते हनीमून पर माया
तालियां दीजिए. आप कितना ही जूम कर लो, एक बार ये मिलने में जो मजा है ना, वो लाइफ में कहीं नहीं है. इस एनर्जी के साथ मैं आरफीन को स्टेज पे बुलाने जा रही हूं. उनको बुलाने के पहले, पता है मैं ना, आप सब बॉम्बे से हो तो शायद आप सबको ये समझ आएगा, मैं भाईंदर में रहती थी. कितनों को पता है भाईंदर कहाँ है? पढ़ाई लिखाई जब की तो मैं मुंबई में आई, केसी कॉलेज, मिठीबाई कॉलेज. अच्छा लग रहा था, इतनी बड़ी बड़ी कॉलेजेस, अच्छे अच्छे लोग. एक चीज़ जो मैंने हमेशा एक्सपीरियंस की ना, वो रूम्स में, कि शायद मैं वहाँ फिट नहीं हो पाती थी. मुझे लगता था ये सब, इनका एक्सपोजर अलग है लाइफ का, इन्हें दुनिया अलग देखी है, मैंने नहीं देखी. आरफीन के रूम में आई, बहुत अच्छे लोग देखे, मुझे लगा इन सब के पास भी इतना एक्सपीरियंस है. पर वो 6 महीने जो मैंने पहले यहाँ निकाले ना, सिर्फ 6 महीने, उसमें जो मैंने खुद के अंदर जो चेंज एक्सपीरियंस किया ना, वो बहुत बड़ा था, बहुत ज़्यादा. 6 महीने में मेरा माइंडसेट बदल चुका था, क्योंकि वो लोग वैसे थे. मैं जब भी आरफीन को स्टेज पे बुलाती थी, मैं हमेशा बोलती थी, इस इंसान ने मेरे लाइफ में ये किया, इस इंसान ने मुझे वो अपॉर्चुनिटी दी. जिंदगी में पहली बार किसी ने मुझे देख के ये बोला कि आरजू तुम कर सकती हो. पर उससे भी बड़ी एक चीज़ जो इस इंसान ने की है, वो एक ऐसी कम्युनिटी क्रिएट की है, इतने कोचेस की, जो कभी, और यहाँ पे कुछ कोचेस है जो ऑलरेडी इस कम्युनिटी से जुड़े हुए, उनको पता है मैं किस बारे में बात कर रही हूँ. जो आपको कभी झुकने नहीं देते, कभी गिरने नहीं देते. आप शायद थोड़े झुक जाओ, गिर जाओ, आपको फिर उठा के आगे बढ़ाएंगे ज़िंदगी में. वो चेंज परमानेंट होता है, 2 दिन की हुआ नहीं, परमानेंट एक चेंज होता है, क्योंकि वो आपके ज़िंदगी में रहता है हर दिन. आप सब रेडी हो वो एक्सपीरियंस करने के लिए? ये रेडी था? ये आपका 100% था? आप सब रेडी हो? 100%? आरफीन को बुलाए स्टेज पे, जोरदार तालियों के साथ, एवरीबॉडी विद अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज, मिस्टर आरफीन, तालियां बजा दे रही है आरफीन खान. सारा जमाना, थैंक यू. गुड मॉर्निंग. ओह माय गॉड, फाइनली पहली दफा 2 साल के बाद मैं ह्यूमन बीइंग से मिल रहा हूं. पिछले 2 साल में कम से कम, आई डोंट नो, शायद 1 लाख लोगों के साथ मैंने कोचिंग ट्रेनिंग की है, लेकिन स्क्रीन पर, यू नो, एंड लाइव इंटरेक्शन जो है वो स्क्रीन के साथ आप मैच करोगे तो इम्पॉसिबल है. सो आई एम रियली रियली हैप्पी. थैंक यू वेरी मच. प्लीज एवरीबॉडी, प्लीज गिव योरसेल्फ अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज. थैंक यू. और सबसे बड़ी ये बात है कि पहली दफा लाइफ में मैं हिंदी में प्रोग्राम कर रहा हूँ. सो प्लीज तालियां मेरे, प्लीज, थैंक यू. And question number one, पिछले 2 साल में आप लोग कितने लोग यहाँ कोविड की वजह से डर गए हो लाइफ के बारे में? कितने लोग बिल्कुल आपको फर्क ही नहीं पड़ा? और कितने लोग अपने हाथ कभी ऊपर नहीं करेंगे, कुछ भी मैं पूछ लूँ? ओके, सो मैं नहीं डरा हूँ बिल्कुल पिछले 2 साल में. मेरे तो बिलीफ ये है कि आप जब जाओगे आप जाओगे, यू नो, दैट्स द बॉटम लाइन. लेकिन मुझे एक डर लगा है कि लोग डर गए, और आप सोच भी नहीं सकते हो लोग ऐसे डरे हैं कि आप. सी, मैंने देखा है, मुझे चैट्स आते हैं डेली फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पर, क्या करूं, मेरी लाइफ ख़त्म हो गई है, मैं घर में बैठा हूं लॉकडाउन में, मुझे डर लग रहा है बाहर जाऊं नहीं जाऊं, मैं अपनी माँ अपने बाप से नहीं मिलाऊँ. लाइक इतना डर कि जिसका इम्यूनिटी अच्छा भी होगा वो भी बर्बाद हो जाएगा. तो आपको भी मालूम है शायद, मुझे नहीं मालूम अगर आपको मालूम है, लेकिन मुझे मालूम है कि इम्यूनिटी का सबसे बड़ा दुश्मन डर है. कुछ आपके आपके माइंड में डर आता है, आपकी बॉडी सब हॉर्मोन्स रिलीज करेंगे, और दिस डिजीज का मतलब है क्या, दिस ईज, यू नो, इट्स दिस ईज. और आपको मालूम है कि 99% जितने भी आपके पास इलनेसेज हैं वो थॉट जेनरेशन है, माइंड से आते हैं, पहले आपके सोच से आते हैं. यू नो, फॉर एग्जाम्पल एग्जाम्पल देता हूँ, मैंने एक चीज़ पढ़ी थी कोई 10 साल पहले, एक सब्जेक्ट जिसका नाम है टेंशन मायोसाइटिस सिंड्रोम. काफ़ी भयानक नाम लग रहा है, लेकिन बड़ी ईजी है. एक दिन मैं क्या कर रहा था, मैं कोचिंग कर रहा हूँ अपने क्लाइंट्स के साथ 1-to-1, बहुत कम करता हूँ लेकिन कर रहा था.
मैंने ये देखा है कि जितने भी मेरे हाई एंड क्लाइंट्स हैं सबके बॉडीज में पेन है, नी पेन या एल्बो पेन, लोअर बैक पेन या शोल्डर पेन, और ये पेन रिवॉल्विंग पेन है, मतलब एक जगह नहीं रहता है, मूव होता रहता है। डॉक्टर्स के पास वो लोग गए थे, डॉक्टर ने बोला नो प्रॉब्लम, कुछ है ही नहीं। तो उनको समझ नहीं आ रही कि इतना पेन क्यों है। तो मैं भी सोच रहा हूँ कि जितने भी मेरे क्लाइंट्स जो हाईली एंक्शस या डिप्रेस है या डाउन है, सबके बॉडीज में पेन है। या कितने लोगों की बॉडीज में पेन है, रेगुलर पेन? अभी मैं आपको सोल्यूशन देता हूँ, रियली आई एम नॉट जोकिंग। तो मैं सोच रहा हूँ कि इसका क्या रीज़न हो सकता है। तो मैंने रिसर्च किया तो मुझे एक वर्ड मैंने सीखी, टेंशन मायोसाइटिस सिंड्रोम। तो मैंने सोचा लोग बोलते हैं ओ इट्स ऑल इन द माइंड, पर नहीं, इट्स नॉट इन द माइंड। सी मैंने ये देखा है कि जितने भी लोगों के पास स्ट्रेस एंग्जाइटी नर्वसनेस जो ज़्यादा होता है, उनका जो ब्रेन है एक पॉइंट पे आएगा जहाँ ब्रेन सोचता है कि वो अभी ब्रेक डाउन होने वाला है। तो आपका ब्रेन क्या करेगा, वो आपकी बॉडी में एक पेन जेनरेट करेगा, रियल पेन, नकली पेन माइंड में नहीं है, रियल पेन है। सो आप इमेजिन करो इमोशनल डिस्ट्रेस, अभी आपका ब्रेन बोल रहा है मेरा मास्टर अभी खत्म होने वाला है इमोशनली। तो एक पेन आपकी नी में आएगा, आपका फोकस कहाँ जाएगा, पेन पे। आपका इमोशनल स्ट्रेस कहाँ चला गया, कौन, टेम्प्रेरी। फिर उस एक दो तीन चार दिन के बाद आपका पेन चला जाएगा और आपके इमोशनल स्ट्रेस वापस आएगा। फिर क्या होगा, आपका पेन आपके बाउल्स में जाएगा, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, IBS किसी ने सुना होगा, या कॉन्स्टिपेशन, बिकॉज आपका ब्रेन आपकी इमोशंस को डाइवर्ट कर, बिकॉज इट डजंट वॉन्ट यू टू ब्रेक डाउन, इट डजंट, वो नहीं चाहता कि आप इमोशनली ब्रेक हो जाए। तो मैंने सोचा दिस इज वेट, मेरा एक क्लाइंट है बहुत फेमस एक्टर है, वो ऐसे भी नहीं कर सकता था नी पेन एल्बो पेन। मैंने उसे एक एक्सरसाइज किया, वेरी सिंपल एक्सरसाइज, मैंने उसको बोला कि अब खत लिखो। किसको लिखो, अपनी फैमिली मेंबर्स को फर्स्ट, अपने जितने भी लोग ने आपको परेशान किया, फैमिली मेंबर्स तो फर्स्ट है राइट, जिसने परेशान किया होगा आपको, स्पेशली अगर आप मैरिड हो, अपनी वाइफ या हस्बैंड को लिखो। मैंने अपनी वाइफ को खत लिखा, 14 पेजेस लॉन्ग, और भी लिख सकता था लेकिन थोड़ा सोचे कि बस हो गया राइट, पूरी किताब लिखने वाला था, वो भी मैंने 14 पेज नॉन स्टॉप लिखे। उसमें मैंने एक एक गाली दी वाइफ को, ऐसी गालियाँ जो मैं कभी दे नहीं सकता हूँ, लेकिन खत में तो दे सकता हूँ मैं। तो क्या हुआ, मैंने अपना माइंड को रिलीज कर दिया, फिर वो मैंने खत लिया, मैंने एक एक पेज को जला के, मैंने पढ़ा नहीं दोबारा, बस जला दिया। ऐसे मैंने 15 खत लिखे। तो मैंने अपने क्लाइंट के साथ ये किया, और मैं एग्जैजरेशन नहीं कर रहा हूँ, एक दिन के अंदर उसके पूरे पेन वैनिश्ड फॉरएवर। सी ह्यूमन माइंड जो है बहुत पावरफुल है। आप आए हो यहाँ कोच बनने, आई होप, और लोग सोचते हैं कोचिंग टेक्निक्स है, नो, लोग सोचते हैं कोचिंग में एडवाइस देना पड़ता है, नो, वो तो कोचिंग नहीं, वो तो बेवकूफ़ी है। लोग सोचते हैं कि कोचिंग में मेरे पास कोई मैजिकल फॉर्मूला होना चाहिए, नो, सबसे अच्छे कोच लाइफ में ऐसे हैं जो ऑर्डिनरी पीपल हैं, जिनके पास लाइफ एक्सपीरियंसेस है। लाइफ कोच क्या मतलब है, कि मैं अपने लाइफ एक्सपीरियंसेस और आप अपने लाइफ एक्सपीरियंसेस यूज़ करके एक सोल्यूशन निकालेंगे, दैट्स अ लाइफ कोच। लाइफ कोच का ये मतलब नहीं कि मैं आपकी लाइफ ठीक करने वाला हूँ, क्योंकि आप कौन हो, मैं कौन हूँ तब किसी की लाइफ ठीक करने के लिए, हमको सब कुछ तो नहीं मालूम है। लेकिन जो अच्छा कोच होगा उसको, उसके पास एक प्रोसेस है जो आज मैं आपको दिखाऊंगा। मैंने आपको ये स्टोरी क्यों बताई है, बिकॉज अभी आप 2022 में हो, पिछले 2 साल बहुत मुश्किल थे पूरी दुनिया के लिए, मुश्किल मतलब वेरी हार्ड, लोगों के बिजनेस खत्म हो गए, मैरिजेस टूट गए, जॉब सिक्योरिटी, मैंने तो अपनी कंपनी से किसी को काम से नहीं निकाला, निकाल सकता था बिकॉज नो वर्क, लेकिन मैंने नहीं निकाला। लेकिन
ब्रिटिश एयरवेज ने फॉर एग्जांपल यूके में 12,000 लोगों को एक दिन में गॉन. आई थिंक यहाँ भी आई थिंक व्हिच एयरलाइन स्पाइस, आई थिंक स्पाइस जेट या ने ये स्पाइस जेट गॉट रिड ऑफ कितने 3,000-4,000 पीपल. बूम, जॉब सिक्योरिटी तो आ गए, मतलब मुश्किल है. मैं मिस्टर पॉजिटिव थिंकिंग वाला आदमी नहीं हूँ. आई एम रियली सॉरी. ना मैं मोटिवेशन में बिलीव करता हूँ, ना मैं पॉजिटिव थिंकिंग में बिलीव करता हूँ. आई थिंक दैट्स ऑल बुलशिट. हिंदी में बुलशिट कभी बोलने की कोशिश भी नहीं करने वाला हूँ. राइट, उस दिन किया था लाइव इवेंट में, लोगों ने बोला ये गलत है. बट एनीवे, राइट, इट्स बुलशिट. बिकॉज पॉजिटिव थिंकिंग से क्या होगा? हाँ, लाइफ इज गुड, लाइफ इज गुड, लाइफ इज नॉट गुड. मोटिवेशन चाहिए मुझे. आपको मोटिवेशन की क्या जरूरत है? हमको एक्शन की जरूरत है, हमको फोकस की जरूरत है. तो पिछले 2 साल में इंसान की असलियत निकल गई है. जो आप हो 2 साल में आपको मालूम पड़ गया. अगर आप डर गए हो तो आपको कुछ करना पड़ेगा. जो डर गया समझो मर गया. सिंपल फैक्ट. अगर आपने अपनी लाइफ पिछले 2 साल में और भी अच्छी कर ली है, मतलब यू आर रॉक स्टार. आप बरोगे, कुछ भी हो जाएगा लाइफ में, आप तो बरोगे. अगर आप वाई हो सिक्योर में, फिर आपका गुड लक टू यू. बिकॉज अगले नेक्स्ट 3, 4, 5, 6 ईयर्स इतने ईजी नहीं होने वाले हैं. आप बोलेंगे नेगेटिव आदमी हो. मैं हूँ नेगेटिव, डन, नो प्रॉब्लम. लेकिन मैं आईने में देखता हूँ, मैं रियलिटी देख रहा हूँ. बिकॉज मैं पूरी दिन डेली 24 आवर्स डे मेरा काम यही है लोगों से बात करना. मुझे मालूम है कि ग्राउंड फ्लोर में क्या हो रहा है, ग्राउंड रूट लेवल पे क्या हो रहा है. मुझे आई नो. ये भी इंडिया में नहीं, वर्ल्ड वाइड. सी, आप तो बहुत मजबूत लोग हैं इंडिया के, बहुत मजबूत, वेरी स्ट्रॉन्ग पीपल. यूके में जब ये लॉकडाउन हुआ है, गवर्नमेंट ने सबको 80% सैलरीज जो है सबको घर में बैठे बिठाए दिए. डोंट हैव टू वर्क, गवर्नमेंट आपको 80% आपकी सैलरी दे रहे थे. बिजनेसेस को इंटरेस्ट फ्री लोन्स 5 साल तक, ये वो, ये फंड. रेस्टोरेंट्स में बोला कि खाना रेस्टोरेंट में जाओ, 50% बिल गवर्नमेंट भरेगा आपके लिए. राइट, नाउ आई एम नॉट गोइंग टू पॉलिटिक्स कि गवर्नमेंट ने अच्छा किया बुरा नहीं किया, वो मेरा इंटरेस्ट है ही नहीं. लेकिन मैं बोल रहा हूँ कि मुझे तो कुछ हेल्प नहीं मिली है. आपको मुझे नहीं मालूम अगर मिली है या नहीं, लेकिन आप लोग स्ट्रांग हो बिकॉज यू आर सर्वाइविंग एंड आप आगे बढ़ रहे हो. यहाँ तो नए रेस्टोरेंट्स अभी भी खोल रहे हैं. अमेजिंग, इट्स अमेजिंग माइंड सेट. लेकिन अगर आप ऑपोजिट एंड देखोगे, 2 किस्म के लोग हैं इंडिया में. एक है जो उनको फर्क नहीं पड़ता, वो करेंगे. दूसरे हैं जो सिक्योरिटी ड्रिवन है, जिनके लाइफ में सिक्योरिटी चाहिए. बस मुझे एक सिक्योरिटी चाहिए. और आपको मालूम है, मुझे मालूम है, आज के ज़माने में सिक्योरिटी इज इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल. आगे जाके AI की वजह से 90-80% आपके जो कॉमन जॉब्स हैं, डॉक्टर, इंजीनियर, ये सब बचपन में बोलते हैं ना, बड़े ओके डॉक्टर बनना, नहीं बनना. क्योंकि आपका फ्यूचर नहीं है. अकाउंटेंट तो आप भूल ही जाओ. अगर आप अकाउंटेंट हो यहाँ और आपने बहुत पैसा स्पेंड किया अपनी डिग्री में, वो उसको आप भूल जाओ. नाउ आई डोंट नीड एन अकाउंटेंट. अगर आप ड्राइवर हो, ऊबर ड्राइवर, वो भी 5 साल के बाद ख़त्म हो जाएगा. सेल्फ ड्राइविंग कार्स आएंगी, 100% आएंगी, गारंटीड से आएंगी. शॉपिंग हो गई है आजकल, ऐप में सब लोग करते हैं शॉपिंग. आप कस्टमर सर्विस भी जाओगे, आजकल रोबोट बात कर रहा है आपसे, इट्स अ चैट बॉट. आगे तो और भी एडवांस हो जाएगा. मेरा क्या मतलब है कि आप आगे के बारे में सोचो कि आप क्या कर सकते हो. मैं नहीं बोल रहा हूँ कि आप जॉब छोड़ो, बिजनेस छोड़ो, नो, यू कैरी ऑन. लेकिन आपके पास एक सेकंड प्रोफेशन होना चाहिए जो आप कर सकते हो अनटिल यू डाई. बिकॉज अगर आप रिटायर करने वाले हो, देन गुड लक टू यू टू. बिकॉज हमको ये भी मालूम है, जो लोग रिटायर, ऑफिशियल रिटायर 65, विद इन 7-8 ईयर्स दे डेड. लेकिन जो काम करते रहते हैं, बिजी रहते हैं, उनका माइंड ऑक्यूपाइड रहता है, दे लिव लॉन्गर. और आपको मालूम है, नंबर वन रीजन, एक कंट्री मुझे याद नहीं, आई थिंक जापान में या कहीं था, लाइफ एक्सपेक्टेंसी कोई 100 ईयर्स की एज थी एक जगह में. और उन्होंने वहाँ रिसर्च किया था कि क्यों लोग बोलते हैं खाना की वजह से. नो, बिगेस्ट रीजन फॉर लाइफ एक्सटेंशन इज सोशल इंटरेक्शन, लोगों से मिलना जुलना. उसकी वजह से इंसान यंग रहता है, इज एक्टिव, माइंड एक्टिव रहता है. अगर आप देखोगे मेजॉरिटी लोग सुबह उठेंगे, ब्रश, दांत ब्रश करेंगे, नाश्ता करेंगे, काम पे जाएंगे, घर आएंगे,
नेटफ्लिक्स लगाएंगे, खाना खाएंगे, सो जाएंगे एंड फिर दोबारा उठेंगे सुबह, ब्रश, नाश्ता, काम, नेटफ्लिक्स, स्लीप, ड्रीम्स. नेक्स्ट डे गेट अप, ब्रश, नाश्ता, काम, नो नेटफ्लिक्स, लेट्स हैव अ बेबी इंस्टेड, गो टू स्लीप. इट्स ट्रू, आपको मालूम है पिछले पुराने जमाने में तो लोगों के घर में पांच पांच दस दस बच्चे होते थे, वहां नेटफ्लिक्स नहीं था उस टाइम पर. दैट्स द रीजन व्हाई, राइट? आज जो नेटफ्लिक्स आ गया तो उसकी वजह से डाइवर्जन हो गया, लेकिन इट्स ट्रू, आई एम नॉट लाइंग. बोर्ड, पीपल वर बोर्ड. तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि ये रूटीन हो गया, रूटीन, डेली रूटीन ऑफ 25, 30, 40 ईयर्स, बम ऐसे चल जाएंगे. तो आप के लिए मैं ये क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि नंबर वन, आप अपनी लाइफ में क्या करने वाले हो अगले एक साल, फॉरगेट 5 years, वेयर विल यू बी इन 5 years टाइम, भूल जाओ 5 years का प्लानिंग आप नहीं हो सकता है. हम लोग एक साल का ही प्लानिंग करें. मैं अपनी नई बुक लेकर आऊँ, पहली मेरी बुक थी वेयर विल यू बी इन 5 years टाइम, अभी मैं बोल रहा हूँ वेयर विल यू बी इन 6 months टाइम. लेट्स स्टिक टू 6 months. बिकॉज आप ऐसे कंट्री में हो अभी या अगले 20 साल, मैं बोल रहा हूँ कि दुनिया का सबसे बेस्ट कंट्री ऑन अर्थ अपॉर्चुनिटीज के सिचुएशन में है इंडिया राइट नाउ. पूरी दुनिया यहाँ आ रही है, एवरीवन इज कमिंग हियर. और लोग जो, अगर आपका प्लान है अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया या कहीं और जाने का, तो कैंसिल कर दो. बेवकूफ़ी का प्लान है, बिकॉज क्या करोगे वहाँ जाके? अगर आपके बच्चे वहाँ हैं अलग बात है, लेकिन अगर आप काम के लिए जा रहे हो कि अपॉर्चुनिटीज अमेरिका में है, अमेरिका में कोई अपॉर्चुनिटीज नहीं है. चाइना में तो आप जा नहीं सकते हो, लैंग्वेज प्रॉब्लम. अफ्रीका इज प्रीटी गुड, लेकिन इंडिया, माय गॉड. और लाइफ कोचिंग के मामले में अनबिलीवेबल, बिकॉज ये नहीं कि लोगों के पास प्रॉब्लम्स है यहाँ, बिकॉज ये एक मिसकंसेप्शन है कि लोग बोलते हैं कि हम लोग लाइफ कोच के पास जाते हैं बिकॉज उनके पास प्रॉब्लम्स है. नो, नॉट ट्रू, लाई, बिग लाई. जिनके पास प्रॉब्लम्स हैं वो किसी के पास नहीं जाते हैं. शायद वो जबरदस्ती के वो भेजेगा उनको थेरेपिस्ट के पास, लेकिन वो खुद नहीं जाएंगे, कोई उसको बोलेगा आपको जाना चाहिए या काउंसलर. लेकिन जो लाइफ कोच है उनका क्लाइंट अलग है. उनका क्लाइंट ऐसा है जो थोड़ा स्टक है लाइफ में. फॉर एग्जाम्पल, आप में से कितने लोग यहाँ फाइनेंशियली फ्री बनना चाहते हैं? हाथ ऊपर कीजिए. ऑलमोस्ट एवरीवन. अगर आप फाइनेंशियली फ्री क्यों नहीं हो, आप मुझे 100 रीजन दोगे उसकी वजह से. लेकिन रियलिटी यह है कि आप स्टक हो, आपको बनना है, यू डोंट नो हाउ टू. ये रियलिटी है. आप में से कितने लोग यहाँ ओवरवेट है, जिनका वजन ज्यादा है? क्यों? बिकॉज आप स्टक हो. बिकॉज आप, यू नो, नोबडी वांट्स टू बी ओवरवेट. आपने अपना पेट अंदर किया अभी, मैंने देखा है, राइट? मैंने ऐसे किया उसे, वेरी गुड, स्मार्ट, राइट? सो ही, जब मैंने बोला ओवरवेट, उसने किया, वेरी नाइस. तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि आप स्टक हो, कैसे करूं? आप लोग में कितने लोग लाइफ में कुछ करना चाहते हैं लेकिन हमेशा मतलब डरते रहते हो कि करूं नहीं करूं, करूं? मेजॉरिटी पीपल. लेकिन आप यहाँ आए हो, मतलब आप कुछ करना चाहते हो लेकिन आप स्टक हो. तो कोचेस क्या करते हैं? वो लोगों को अनस्टक करते हैं. जो मैंने पहली दफ़ा ये काम शुरू किया था, मैं आपको स्टोरी बताना चाहता हूँ. मेरा कोई प्लान नहीं था कि नंबर वन मैं इंडिया में आऊँगा हिंदी में कोचिंग, लाइक इम्पॉसिबल. मैं जब 19 में था, लंदन में था, और स्कूल में इंग्लिश फेल 3 दफ़ा, मैथमेटिक्स फेल 3 दफ़ा, कभी पास नहीं किया. मेरे टीचर्स ने बोला था, आरफीन तुम कुछ नहीं करने वाले हो. मुझे याद है मैं करेज, एक करेज क्लास में गया था. मेरे टीचर को बोला मुझे पायलट बनना है. सब बोलते हैं बचपन में पायलट बनना है. उसने बोला तुम टॉयलेट क्लीनर भी नहीं बनने वाले हो, तुम्हारे ग्रेड्स इतने गंदे हैं. मेरी हैंड राइटिंग इतनी ख़राब है, अभी भी अगर मैं लिखूंगा मुझे खुद पढ़ने नहीं आती मैंने क्या लिखा है. रियली बैड. एनीवन एल्स बैड हैंड राइटिंग? आई लव यू, राइट? लव यू. मेरी हैंड राइटिंग इज सो बैड. और मेरी डैडी की हैंड राइटिंग आप पढ़ोगे तो वो तो मेरे से भी ख़राब है. मतलब आई कांट इवन रीड हिज हैंड राइटिंग. हम लोग बचपन में जब नोट लिखना चाहते थे कि हम लोग स्कूल छुप के नहीं गए थे, अपनी डैडी की हैंड राइटिंग में वो टीचर को देते थे कि क्या लिखे, मतलब मुझे क्या मालूम, डैडी ने भेजा है, राइट? सो मे बी जेनेटिकली मेरी हैंड राइटिंग अच्छी नहीं है.
लेकिन when I was at school, मुझे कुछ अपने आप पे यकीन नहीं था. Very shy, quiet person. लोग believe नहीं करते, but it's reality. 19 में मेरे father, मेरे भाई और मैंने एक business शुरू किया था. पिछले दो साल के बाद हमारी पूरी ज़िंदगी बदल गई. मतलब unbelievable. Now number one reason वो बदली है, because हमारे आसपास लोग बदल गए. पहले मैं लोगों के साथ रहता था जिनके पास कोई ambition नहीं है, कुछ dream नहीं है, कुछ नहीं. पूरा दिन negative, change, negative. ये नहीं होगा. अभी मैं एक ऐसे ग्रुप में चला गया जहाँ सब लोग आसमान की तरफ जा रहे हैं. मैं बोल के आई वांट टू डू दिस, आई वांट टू डू दैट. मैं सोचो वाओ. और ऐसे भी लोग हैं जिनके पास एजुकेशन नहीं है. मैं बोल रहा हूँ मेरे पास भी एजुकेशन नहीं है, इनके पास भी एजुकेशन नहीं है, ये आसमान की तरफ जा रहे हैं, मैं भी जा सकता हूँ. मैंने बोला वाओ अमेजिंग. तो अगले दो साल में मेरा फुल माइंडसेट बदल गया. मैं नहीं बदला, मैंने मेहनत भी ज़्यादा नहीं की, लेकिन मेरी जो सोच है, मेरी जो एम्बिशन है, वो कम्प्लीटली बदल गई. तो 19 में मैंने बेकरी में काम किया, मैकडोनल्ड्स में काम किया, डोमिनोज में काम किया. मैंने बहुत ऐसे ऐसे काम किया. अगर आप मेरे हाथ देखोगे अभी भी ब्लिस्टर्स मेरे हाथ पे हैं. 21 के एज में मैं एक से एक महंगी गाड़ी चला रहा हूँ. लाइक अनबिलीवेबल. आई एम टॉकिंग अबाउट पोर्शेस, फरारीज. पूरी दुनिया में घूम रहा हूँ. क्या बदला? मेरी सोच. लेकिन रियलिटी में बदली नहीं थी, वो टेम्परली बदली थी. बिकॉज 24 की एज में मेरी जेब में एक पैसा नहीं थी. पैसा बनाना तो बहुत ईजी है, लेकिन अगर आप पैसा बनाओगे और आपका माइंड सेट अभी तक वहीं है, वो पैसा आपके साथ कभी रहेगा नहीं. मैंने ये देखा कि आपका माइंड और आपके एक्शंस में मैच होना चाहिए. अगर आप देखोगे यहाँ भी कितने लोग हैं यहाँ जो लाइफ में कुछ करना चाहते हैं, लेकिन उनके एक्शंस मैच नहीं है. खाली ड्रीम्स, होप्स. लोग बोलते हैं ड्रीम बिग, मैं बोलता हूँ बेवकूफ़ी, एक्ट बिग. गुड आइडिया. बी पॉजिटिव, स्टूपिड आइडिया. बी पॉजिटिव एंड एक्ट बिगर, बहुत अच्छा आइडिया. अपनी आंखें बंद करो, पूरी कायनात आपको दे देगी. मैं तो एक 10 साल से सिक्स पैक मांग रहा हूँ, मेरे पास तो नहीं आई है. मुझे क्यों नहीं दे रहे? मैं भी अच्छा इंसान हूँ, प्लीज़ दे दो मुझे. लेकिन मुझे जिम तो जाना पड़ेगा, एक्सरसाइज तो करना पड़ेगा. मैं ऋतिक रोशन को जानता हूँ, बहुत अच्छा दोस्त है मेरा. उसकी बॉडी बाई चांस नहीं है. अगर आपने सोच किया आज एक दिन उठा, वही जो मेहनत वो इंसान करता है, अनबिलीवेबल. लाइक अनबिलीवेबल. मैं तो नहीं कर सकता हूँ, लेकिन वो सुबह उठेगा, एक्सरसाइज, जिम, स्ट्रेचिंग, खाना. लोग बोलेंगे ओ उसके लिए तो ईजी है, उसके पास कुक है, उसके पास ये है. ना, मैं बोल रहा हूँ कि माइंड बहुत स्ट्रॉन्ग, बहुत क्लियर है. तो आप सोचो आपकी आप यहाँ क्यों आए हो. 19 की एज में मैं सोचता था मुझे पैसा बनाना है, पैसा बनाया, चला गया. को माइंडसेट मैच नहीं था. फिर 24 में मेरे पास एक अचानक एक मतलब सोच आई कि अगर मुझे हमेशा खुश रहना है, खुश का मतलब ये नहीं कि मैं वो इज़ हैप्पी कि अगर मैं नीचे गिरूं मैं जल्दी से वापस ऊपर आ जाऊं. को गिरूंगा तो ज़रूर आप लोग सब गिरोगे. आप बोलोगे नहीं मैं कभी नहीं गिरूंगा, लाई. जब गिरोगे, बिकॉज हमको गिरना है, दैट्स द वे इट इज. लेकिन नीचे रहना हमारा काम नहीं है, हमको जंप मार के वापस ऊपर आना है. तो एनीवे मैं सोचा कि मैं कैसे नीचे गिर के दोबारा जंप मारूं, कैसे. मैंने बोला मैं सीखूंगा. फिर एक और सोच आई है कि मैं क्यों सीखूं. कितने लोग होंगे दुनिया में जो नीचे गिर के वापस आते हैं. मैं जाके उनको देखता हूँ कि वो क्या कर रहे हैं. इजी हो जाएगा मेरे से. मुझे ट्रायल एरर नहीं करना है. क्या बोलते हैं लोग, यू कैन लर्न फ्रॉम योर ओन एक्सपीरियंसेस. मुझे अपने एक्सपीरियंसेस से नहीं सीखना, थैंक यू वेरी मच. मुझे आपके एक्सपीरियंस से सीखना है. मैं अपने एक्सपीरियंसेस से क्यों सीखूं. अगर कोई परेशानी डिफिकल्ट रास्ते से गुजर चुका है और मैं जा रहा हूँ वहाँ और वो निकल गया, मैं मुझे देखना है कि उसने क्या किया. बिकॉज ह्यूमन नेचर है कि अगर आप किसी का पैटर्न फॉलो करोगे उसका रिजल्ट भी मिलेगा आपको. सो 24 में सोच रहा हूँ कि दिस गॉट टू बी मोर. कुछ ना कुछ, ये नहीं कि भाग दौड़ 24 घंटे 25 30 ईयर्स भाग दौड़ फिर आखिर में रिटायर करके मर जाओ. मुझे नहीं करना ये. कितने लोगों को ये करना है. मुझे कुछ और करना है. फिर मैंने ये देखा कि यू नो वॉट, लाइफ में दो लोग हैं, ऐसे लोग हैं जो हमेशा अपने बारे में सोचते हैं.
मुझे ये चाहिए, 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 और कभी खुश नहीं होते, कभी भी खुश नहीं होते, बिकॉज आपको मालूम है, मुझे भी मालूम है कि आपकी जो डिज़ायर है वो कभी कम नहीं होती है, ज़्यादा होती है. अगर आपको ये चाहिए और आपके पास अभी ये है, अगर आप यहाँ भी पहुँचोगे आप खुश नहीं होगे, कल आपको ये चाहिए. फिर दूसरे लोग हैं जो जिनको चाहिए अच्छी चीज़ें, लेकिन वो चाहते हैं कि दूसरे लोग भी अच्छा करें लाइफ में, तो उनका पूरा फोकस लाइफ में कि मैं इनको भी अच्छा ये भी इनको भी खुश होना चाहिए, इनको भी होना चाहिए, इनको भी होना चाहिए. मैं क्या कर सकता हूँ, सबको ऐसे इन्वायरमेंट में बनाऊँ जहाँ सब लोग खुश हो सकते हैं. वो लोग हमेशा खुश रहते हैं, वो कामयाब, एम्बिशियस, पैसा भी बनाएंगे. अगर पैसा चला गया खुश, पैसा आया खुश, डजंट मैटर, क्योंकि उनका मकसद है दूसरे लोग, अलग, आउटवर्ड. वो जो हमेशा देख रहे हैं मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास ये है, मेरे पास ये नहीं है, उसके पास देखो. आप कभी गए किसी के घर में और बोलते हो मेरे पास भी ये होना चाहिए, मेरे पास भी ये होना चाहिए? ऐसे लोग हैं, उनको खूबसूरती दिखती ही नहीं है, क्योंकि उनका यही सोच है कि मेरे पास क्या नहीं है, ये रियलिटी है. सो 24 में मेरा माइंडसेट कंप्लीटली बदल गया. मैंने सोचा कि मैं अब इस दुनिया में क्या वैल्यू दे रहा हूँ लोगों को, मेरा क्या वैल्यू है. सी, फैमिली का लुक आफ्टर करना ऑनेस्टली नो बिग डील, सब लोग करते हैं. आप बोलेंगे मैंने अपने बच्चों को बड़ा किया, तो चल मैंने अपने बच्चों को पढ़ाया लिखाया. नहीं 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 नहीं, आपकी स्कूल नहीं किया, आपने फीस भरी होंगी, बट सर आपने पैदा किया, आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बाकी तो कोई अचीवमेंट नहीं है रियली. उसके अलावा क्या किया आपने, ये क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट, बिकॉज आपके बच्चे आपको देख रहे हैं, वो बोलेंगे कि मेरे फादर मम्मी ने क्या किया लाइफ में. अगर मैं अपने मम्मी डैडी को देखूँ, पूरी ज़िंदगी लोगों की हेल्प करते हैं, पूरी ज़िंदगी कॉन्ट्रीब्यूशन है, मेहनत है, हार्ड वर्क, डेडिकेशन, तो वो हमारे अंदर भी है. तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि आप 2022 के बारे में सोचो कि आपको क्या करना है. 2022 आपका लाइफ चेंजिंग ईयर होना चाहिए, और सबसे बेस्ट मेथड ये है कि आप लाइफ कोच बनो. रियली आई प्रॉमिस यू, बिकॉज अगर आपने देख लिया जो मैंने देखा है, अगर मैं कर सकता हूँ हिंदी में और मेरी हिंदी ऐसी है, आप क्या कर सकते हो, आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हो. कोई कम से कम 800 मिलियन पीपल इंडिया में हिंदी बोलते हैं, 800 मिलियन कम से कम, मे बी 1 बिलियन. और कोचिंग इस कंट्री में अभी स्टार्ट भी नहीं हुआ है. आजकल बहुत कोचिंग प्रोग्राम जा रहे हैं, उनके बारे में बात करेंगे बाद में, लेकिन सबसे पहली बात यह है कि आप सोचो कि आप कोच बनना चाहते हो या नहीं. कुछ डिसीजन पहले बनाओ कि मुझे बनना ही नहीं बनना है. कैसे बनाओगे, क्या करोगे, वो बाद में देखेंगे. हर चीज़ लाइफ में डिसीजन से शुरू होती है. अगर आपने डिसीजन बना लिया कि आपको अमीर बनना है, आप बनोगे, आप बनोगे. अगर आपने डिसाइड कर लिया कि आप खुश हैप्पी पर्सन होंगे, एक खुश आदमी या खुश औरत होंगे, आप बनोगे. अगर आपने डिसाइड किया, ये नहीं कि और देखेंगे चलेगा, लेट्स सी लेट्स सी. मैं बोल रहा हूँ कि जो इंसान इरादा बनाता है कुछ करने का, वो करेगा, करेगा वो, कौन रोकेगा उसको? मे बी गॉड, उसके अलावा कौन रोकेगा आपको? आपको कोई नहीं रोक सकता है, खाली आपके अपने बहाने, एक्सक्यूजेस. बिकॉज 2022 आपका बेस्ट ईयर लाइफ का होना चाहिए, बिकॉज बहुत डिफिकल्ट टाइम गुजरा है. और अभी इसी वक्त अगर आपको अपने कंट्री से रियली प्यार है, लाइक रियली, ये नहीं कि इंडिपेंडेंस डे में मेरा भारत महान और रेस्ट ऑफ द ईयर भूल जाओ, मैं बोलूँगा आपको रियली पसंद है, आप ऐसा कुछ सीखो जो आप लोगों की मदद कर सकते हो. आपने देखा होगा कि अल्कोहल एडिक्शन लाइक दिस, ड्रग एडिक्शन लाइक दिस, आप चंडीगढ़ चले जाओ, पंजाब में चले जाओ, क्रेजी, लाइक क्रेजी ड्रग एडिक्शन. आपने देखा होगा कि पोर्नोग्राफी की वजह से या सेक्सुअल हरासमेंट इज लाइक दिस, नॉट दिस, इट्स सो बैड. और सबसे बड़ा बिगेस्ट प्रॉब्लम इज सोशल मीडिया वैलिडेशन.
मुझे लाइक्स नहीं मिले, मुझे फॉलोअर्स नहीं मिले. अमेरिका में लोग सुसाइड कमिट कर रहे हैं कि उसकी सेल्फी अच्छी नहीं आई है. मजाक नहीं कर रहा हूँ. कमिंग टू इंडिया सून, वेरी सून. आपने देखा कि लोग क्या कर रहे हैं टिकटॉक में आने के लिए या फेसबुक, क्या क्या लोग कर रहे हैं. प्लीज नोटिस मी, देखो मुझे, मैं हूँ यहाँ. कुछ भी कर सकते हैं. और मैं चाहता हूँ कि आप लोग कोचेज बनो. बिकॉज अगर आपने एक काम किया खाली कि लोगों की जो नीड ऑफ वैलिडेशन, मुझे हिंदी में नहीं बोलना है, हाउ डू यू से नीड ऑफ वैलिडेशन हिंदी में, हाँ, जरूर नहीं, नहीं जरूर नहीं, नीड ऑफ वैलिडेशन. वैलिडेशन को क्या बोलते हैं हिंदी में, सहमति. कि मुझे ये लगना चाहिए कि सब मुझे बोलते मैं अच्छा हूं, मैं अच्छा हूं. क्यों अच्छा हूं? क्योंकि सब बोल रहे हैं. सो दैट्स व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट. अगर वो नीड डेंजरस नीड, बिकॉज खाली एक इंसान आपको वैलिडेशन दे सकता है, वो कौन है? मैं खुद, मेरा अपना वैलिडेशन कि मैं अच्छा इंसान हूं, मैं कुछ कर सकता हूँ. और अभी क्या हो गया कि लोगों के पास नीड है कि पूरी दुनिया बोले लाइक फॉलो दिस दैट, आगे जाके प्रॉब्लम होगा. इसलिए मैं आपको बोला आपको लाइफ कोच बनना है. सो 24 में मैंने ये डिसाइड किया और रेस्ट इज हिस्ट्री. अब पिछले 25 साल में कोई आई थिंक 600,000 6 लाख 7 लाख लोगों के साथ मैंने ट्रेनिंग कोचिंग, दुनिया के सबसे अमेजिंग सक्सेसफुल पीपल, मैं 1-to-1 कोचिंग किया. मैंने कभी सोचा भी नहीं है कि दुनिया के सबसे टॉप लोग मेरे पास आएंगे, बोलेंगे मिस्टर खान मुझे कोचिंग दे सकती हूँ. आई कुडंट बिलीव इट. लेकिन कुछ मैंने प्लान नहीं किया, मेरा खाली ये मकसद है कि लोगों की हेल्प करूँ, कुछ करूँ. तो मैंने हिंदी में प्रोग्राम किया. तो मैंने फर्स्ट टाइम अनाउंस किया था अपने ऑफिस को कि मैं हिंदी में करने वाला हूँ. मुझे मालूम सब हंस हंस के पागल हो गए थे, ये हिंदी में क्या बोलेगा, मजाक, मुझे मालूम है. तो मैंने उनको बोला करना है मुझे. अभी मैं किसी से मिला था यहाँ, वो मुझे बोल रहे थे पीछे के 2016 में, हाँ जेंटलमैन बैक 2016 में आरफीन खान आपको हिंदी में करना चाहिए. मैंने बोला हाँ एक दिन करूँगा. लेकिन मैं क्या बोल रहा हूँ कि मुझे अभी फ़र्क नहीं पड़ता मेरी हिंदी अच्छी है या ख़राब है. कोई मेरा मकसद ये है कि मैं चेंज लेके आना चाहता हूँ. आई डोंट केयर. आप बोलोगे कमेंट्स आते हैं फेसबुक पे वीडियोज़ पे, हिंदी तो सीखो भाई हिंदी बोलने से पहले. लोग बोलते हैं मुझे, आई डोंट केयर, व्हाट डू आई केयर. को मकसद इज मच मोर पावरफुल देन प्रॉब्लम. क्योंकि मुझे मालूम है कि एक साल के बाद आप मिलोगे मेरे से, मेरी हिंदी तो फैंटेस्टिक हो जाएगी और भी. जितना प्रैक्टिस आप करोगे इतना ज़्यादा अच्छा हो जाएगा. और मैं चाहता हूँ कि आप लोग फर्स्ट लोग हो जो लाइव सेमिनार में आ रहे हो. लाइव इंटरेक्शन सेमिनार करेंगे अभी, और शायद आपकी वजह से लाखों लाख या हजारों या सौ या एक इंसान की लाइफ बदल जाएगी. बिकॉज लेडीज एंड जेंटलमैन, दिस इज द टाइम, रियली इट्स द टाइम. सबसे मुश्किल काम मेरा क्या है ये नहीं बताने की कोच बनो. सबसे मुश्किल काम मेरा है कि आपको अपने आप पे यकीन दिलाना. वैसे जी जी मैं आपको एक प्लेट दूंगा हीरे की, डायमंड्स की, ये लो. सबसे पहले लोग बोलेंगे मुझे क्यों दे रहे. आप सोचो, मैं तो बोलता हूँ मैं पहले ले लूँगा पहले, फिर मैं पूछूंगा क्यों दे रहे. लेकिन लोग नहीं, क्यों दे रहे मुझे, कुछ गड़बड़ है, मस्ट बी ए रीजन. हमारा माइंड स्केप्टिकल है बाई नेचर. कुछ लोग इतने अच्छे नहीं है आजकल कि ये लो डायमंड्स, हियर यू हैव सम हैप्पीनेस, हियर सम मोहब्बत, सम लव. लोग सस्पिशियस होते हैं. क्यों? बिकॉज हमारे माइंड में ये हो गया कि कोई अच्छी चीज़ें ऐसे नहीं करते, उनको कुछ चाहिए. बट दैट्स नॉट ट्रू. इस दुनिया में बहुत अच्छे लोग हैं और इंडिया में तो बहुत ज़्यादा ही अच्छे लोग हैं. कि लोग मुझे बोलते हैं पॉलिटिक्स इज़ बैड, दिस इज़ हैपनिंग, या हिंदू मुस्लिम का झगड़ा चल रहा है, ऑल दैट स्टफ. आई हैव नॉट फेल्ट इट. मैं तो देखता हूँ मेजोरिटी में तो लोग बहुत अच्छे हैं, फैंटास्टिक है, हेल्पफुल है, काइंड है, हार्ड वर्किंग है, डेडिकेटेड है, फैमिली को पसंद करते हैं. हर जगह में कोई ना कोई जगह में प्रॉब्लम होगा. दैट्स माय प्रॉब्लम. मैं तो अच्छाई को देखना चाहता हूँ. अगर मैं लंदन में जाऊँ, लोग बोलते हैं लंदन इज ग्रेट. लंदन में क्या अच्छा है? व्हाट? आप अच्छा है जो आपको नजर आएगा वो अच्छा है खाली. तो मैं अफ्रीका गया था, माय गॉड आई फेल इन लव. ब्यूटीफुल कंट्रीज अफ्रीका में,
South Africa, Kenya, Nigeria, amazing countries. Log bhi fantastic hain. Mere mind mein se pehle koi alag baat thi Africa ke baare mein. Jab maine bhai gaya tha, main bola, wow, what beautiful people. Main bol raha hoon, aap 2022 ko fantastic banao. Wo aapke decision se shuru hoga. So mera aapka pehla question ye hai ki aap aaj aaye kyun ho yahan? To koi batana chahta hai aapka reason kya aane ke liye? First person to speak. Or please, zara shy nahi ho. Agar aapko dar lag raha hai, main aapko chununga. Okay, you can speak because you're not raising your hand. Mic runners, are you awake? Hello, please stand up. Hello. Hello, aapka naam kya hai? My name is Ruchika Patil. Ruchika. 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 Yeah. And please, everybody say hi, Ruchika. Hi. Ye kya tha yaar? Hi. No. After three, one, two, three. Everyone, how's everyone? Yeah. So, क्या करती हो? So, I'm a graphic designer. Yeah, I'm doing my first job. आपको हिंदी में बात करनी पड़ेगी. Okay, sure. तो मुझे बहुत अच्छा लगता है मैं लोगों को बोलता हूँ हिंदी में बात करो. So, I just started my first job. मतलब तीन महीने हो गए. अच्छा. मैंने हो गए first job को चालू किया. हाँ. And I'm pretty enjoying it. But so for the reason for coming here is so I'm her niece and uski wajah se main yahan aayi hu. Acha matlab zabardasti aapko bulaya gaya? No. I just came along with her. Kyunki mere ko bahut interest hai ye sari cheezon mein. So she was like, the Arfeen Khan ka event ho raha hai, so you should attend it. So you will get a clear idea of matlab aapko ye karna hai nahi karna hai. So she is the main reason I have come here. क्वेश्चन आपसे पूछता हूँ मैं. ओके. आपका पहला जॉब है. या. आप लाइफ में क्या करने वाली हो? पता नहीं. वेरी गुड आंसर. मैं हम लोग जाते हैं 5 साल के बाद. मैं आपसे मिलता हूँ 5 साल के बाद. आपकी लाइफ में क्या हुआ है अभी तक? अभी तक 2027. सो आपको पता भी नहीं चलेगा ऐसे आएगा. करेक्ट. या. ट्रस्ट मी. क्या कर रही हो आप? I'm teaching small children. Maybe that's my plan. अच्छा. I'm coaching. आप इनकी language सुनी है, right? I'm teaching small children. Maybe that's my plan. Certainty है या नहीं है? नहीं. Maybe. Maybe वो dangerous word है. इसका मतलब है maybe तो maybe not be. Yeah, right. तो आपका डेफिनेट प्लान क्या है 2027 का? डेफिनेट प्लान अगर आपको नहीं मालूम है आप बोलो मुझे नहीं मालूम. नो प्रॉब्लम. नॉट लाइक दैट. आई डोंट नो. 50% आई नो. इट्स लाइक दैट. तो टेल मी द 50%. 50% ये है कि मैं खुद का ब्रांड खोलना चाहती हूँ फॉर टीचिंग स्मॉल चिल्ड्रन. लाइक एंड व्हाट डू यू वांट टू टीच देम? आई वांट टू टीच देम द थिंग्स दैट आर नॉट टॉट इन स्कूल राइट नाउ. जैसे हाउ एक्चुअली प्रॉब्लम्स कैसे सॉल्व करते हैं. जैसे अभी स्कूल में सिखाया नहीं जाता है तो उनके इमोशनल डेवलपमेंट के लिए, सोशल डेवलपमेंट के लिए, जो चीज़ें हमको बड़ी होने के बाद समझ नहीं आती ना. बड़ी होने के बाद ऐसे होते कि ओ ना अब क्या करें ये प्रॉब्लम के लिए. सो इफ दोज थिंग्स आर टॉट टू स्कूल लाइक इन स्कूल सो मे बी दे विल हैव अ डिफरेंट पर्सपेक्टिव. So okay. That is my and I agree. I think it's a fantastic. So that is the main goal that I want to achieve. अच्छा तो आपने personality test भरा था? Yeah, just this morning. हाँ आपको अपना result मालूम है? No, not yet. Maybe someone can check. आपका I haven't completed the last step in. Yeah, okay. I've just when we were coming here that time. आप लोगों में से कितने लोगों ने personality test भरा? किसने कितने लोगों को मालूम भी नहीं मैं किस चीज के बारे में बात कर रहा हूँ? ओके. आपने रजिस्ट्रेशन किया था आपको एक टेस्ट लिंक मिला होगा ईमेल पे. एनीवे नो प्रॉब्लम कर लेंगे लंच टाइम में. सो आप यहाँ आए हो आपकी जो ये आपकी कौन है? शी इज माय मासी. योर मा. हेलो मासी. तो आप क्यों आए हो यहाँ? सर मैं आपका कोचिंग प्रोग्राम मैंने ज्वाइन किया है. ओह ओके वेरी गुड. थैंक यू. ऑलरेडी डूइंग इट. व्हिच नो हिंदी वन. हिंदी वन. ओके बट प्लीज गिव हर अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज. थैंक यू. जी ये जो आप तालियां दे रहे हो ना जैसे आप तालियां देते हो आप अपनी लाइफ भी ऐसी करते हो ये क्या है? Come on.
तो आपका क्या प्लान है 2027? शायद नहीं, डेफिनेटली आपके साथ काम कर रहे होंगे। लेकिन आप क्या करोगे? कोचिंग। क्यों? क्योंकि लोगों के लाइफ में डिफरेंस लाना मुझे खुशी देता है। क्यों? मैंने खुद की लाइफ को बहुत अभी तक चेंज किया है, तो मुझे लगता है कि हर कोई अपनी लाइफ में चेंज ला सकता है। आपका पर्सनालिटी टाइप क्या है? रिफॉर्मर। रिफॉर्मर, ओके। सो अगर आपने टेस्ट नहीं किया है, कि इस हमारे टेस्ट में आपको एक रिजल्ट मिलेगा, इस एग्जांपल में ये रिफॉर्मर है। रिफॉर्मर का क्या मतलब है? मैं आपसे पूछ रहा हूँ इनके बारे में। अच्छा, और मुझे हाँ या ना बोलना। मुझे मालूम है आपकी मासी है, लेकिन आप फिर भी सच सच है। थोड़े डिसिप्लिन्ड है ना? इनके रूल्स हैं। गुस्से में आती है? अगर इसका कोई सुनेगा नहीं तो ये इसको पसंद नहीं है कि यू नो, मतलब ये हमेशा सोचती है कि जो मैं बोल रही हूँ वो सही है। अच्छा, पॉलिटिक्स ही खेलना मेरे साथ? हाँ, 50%। तो आपको 50% बहुत पसंद है। आप 50 से थोड़ा ऊपर नीचे करूँ पहले, कितना? हाउ मच इज? हाँ, सी मतलब 70। मेबी शी इज इन एवरेस्ट। मेबी तो 70% इसको, नथिंग रॉन्ग विद दैट। अगर वो सोचती कि सब चीज़ें अच्छी हैं, ये करना चाहिए। इनकी रिफॉर्मर्स की आदत है, वो हमेशा लोगों के पास जाएंगे, बोलेंगे आपको ये करना चाहिए, ये करना चाहिए, ये करना चाहिए, ये करना चाहिए, ये कर रहे हो, गलत कर रहे हो, क्यों कर रहे हो, वैसे ऐसे नहीं होना चाहिए। वो कभी कभी लो स्टेट में वो लोग क्रिटिकल भी होते हैं बहुत। अगर आप 10 चीज़ें दिखाएंगे, उनको 6 दिखेंगी कि ख़राब है, ये अच्छा नहीं, ये अच्छा नहीं, ये अच्छा नहीं है। इनका रिलेशनशिप में इनका नंबर वन बनना बहुत इम्पोर्टेंट है। इसको घर में डोमिनेंस चाहिए, इसको इंचार्ज में रहना है कि मुझे घर मेरा बनेगा। यहाँ आपके हेयर पहले लंबे थे, आपने कट किए? Yes, yes, yes. आपका रिलेशनशिप थोड़ा डिफिकल्ट था? Yes. और आपने अपने हेयर कट किया जब आपका रिलेशनशिप अच्छा नहीं था? नहीं, वैसे नहीं कुछ। कब किया आपने? एक्चुअली जब मैं मतलब खुद को एक्सप्लोर कर रही थी, और मतलब जो मैं जैसी हूँ वो बाहर ला रही थी। See what happens, आपने ये, मैं ये कॉन्वर्सेशन मेरे साथ एक लेडी के साथ हुआ था जर्मनी, कोई 10 साल पहले एक सेमिनार में आई थी, वो है यहाँ आज। और आपने ये शायद आपने देखा नहीं होगा कि अगर आप दुनिया की जितने भी लीडर्स देखो, जो लेडीज हैं, उनके बाल लंबे हैं या छोटे हैं? थिंक, खाली न्यूजीलैंड की जो प्राइम मिनिस्टर है उसके बाल लंबे हैं, बाकी आप मुझे एक भी बताइए जिसके बाल लंबे हैं। कोई भी सीईओ कंपनी का जो लेडी है, अगर उनके बाल छोटे हैं या लंबे हैं? हाँ, आप जो भी क्वेश्चन पूछ, आप पूछ सकते हैं। मेरा क्वेश्चन ये है कि आप कोई भी कंट्री का लीडर देखो, जो लेडी हैं, उनमें से कितने हैं जिनके बाल लंबे हैं? मिस्टर माइक रनर, हेलो, गिव द माइक। योर माइक रनर इज नॉट गुड। प्रतिभा ताई पाटिल। व्हाट डज शी डू? इंडियाज फाइनेंस मिनिस्टर, प्रेसिडेंट। अच्छा, राष्ट्रपति। हाँ, सो आई एम जस्ट सेइंग मेबी 1-2। आप पूरी दुनिया में देखेंगे 99% के बाल छोटे हैं। क्यों? क्यों? दैट्स अ गुड क्वेश्चन, राइट? मैं नहीं बताऊंगा आपको, आप अपना रिसर्च करो, आपको मालूम पड़ जाएगा। हाँ, इजी टू मेंटेन। सारे ना, इजी टू मेंटेन। क्या होता है कि रिलेशनशिप में आप देखेंगे नॉर्मली, अगर किसी के बाल लंबे हैं, अगर उनका रिलेशनशिप अच्छा नहीं जाता है, ओवर टाइम वो अपने बाल कट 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 छोटे कर देते हैं। आप बोलेंगे क्यों? बिकॉज अनकॉन्शियसली अगर मेरे पास शॉर्ट हेयर है, आई एम मच मोर टफर एंड डोंट मेस विद मी, बिकॉज लॉन्ग हेयर जो है वो फीमेल का पावर है।
That's why people cover their hair. That's why whenever you go to places, log bolte hain, you should cover. It's your power. Or short hair ka matlab hai ke I'm tough. Wo itne tang aa jate hain, matlab difficult life ya difficult situation se ke wo ladna seekhte hain. That's why every president, generally worldwide, sabke baal chote hain. आप बोलेंगे कि मे बी इट्स ट्रू मे बी नॉट बट इट्स अ फैक्ट आप देख लो जाके बिकॉज अगर मेरे बाल छोटे हैं एंड आई एम अ गाय आई एम शी विल फाइट विद मी एंड आई विल फाइट बैक बिकॉज शी इज टफ तो मैं ये भी देख सकता हूँ कि लोगों की पर्सनैलिटी टाइप्स के मुताबिक ये इसने काफ़ी टफ लाइफ देखी है टफ लाइफ देखी ये टफ बन गई है ये हार्ड बन गई है रियलिटी में हार्ड नहीं है वो सॉफ्टी अंदर से इसका शेल है कि यू नो मुझे कोई कुछ नहीं बोल सकता है यू वॉच आई एम स्ट्रॉन्ग किसी की हिम्मत होगी मुझे कुछ बोलने की उसको सीधा कर दोगे लेकिन अंदर से लाइक कॉटन वॉल बिग सॉफ्टी इसको डर है कि अगर मैं बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाऊँ लोग मेरा फ़ायदा उठाएंगे लोग मेरा एडवांटेज लेंगे इसलिए मैं टफ बन गई हूँ लेकिन ये इसका रियल सेल्फ नहीं है हमारा मकसद ये होगा अगर मैं इसको कोचिंग दे रहा होता मेरा सबसे बड़ा मकसद होगा इसको इतना वनरेबल बनाने का कि ये कमज़ोर हो जाए बोलेंगे हाँ ये कैसा आदमी है बिकॉज आप देखेंगे कि जो जो इंसान को कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है कि जो भी आपको बोलेगा मैं स्ट्रांग हूँ आप समझो वो कमज़ोर है 100% जो भी आपको बोलेगा कि वो मैं कमज़ोर हूँ शायद वो कमज़ोर है लेकिन बहुत ज़्यादा जो अपने जो अगर कोई बोलेगा कि यू नो आई एम द बेस्ट In their mind, they're not. So, our coach's main function ye hai ki hum aapko aapki apni identity remind karenge. Aap kaun ho? Ye young lady, saalon saal ke baad, isne decide kiya ki aaj ke baad mere saath koi panga nahi lega. Never. Na main kisi par depend karne wali hoon. Main independent lady banne wali hoon. Lekin andar se iski wo khwahish hai. कि कोई मेरा सपोर्ट करे कोई मेरा भी देखभाल करे यार कितनी मेहनत करूँगी मैं जिंदगी भर मेहनत कर रही हूँ मैं प्लीज़ सपोर्ट लेकिन उसको डर है अगर मैंने किसी पे डिपेंडेंसी रख लिया फिर वो लोग मेरा एडवांटेज लेंगे फिर मैं कमज़ोर हो देखो एक ट्रैप है बिग ट्रैप और उसको नहीं मालूम है कैसे निकले वो अभी वो सोच रही कि मैं कोच बनूँगी कोच बनने से मैं लोगों की मदद करूँगी फिर लोग मुझे भी बोलेंगे हाँ ये अच्छी है दोस्त बनेंगे मेरे लेकिन रियलिटी ये है कि जितनी ज़्यादा ये टफ होगी इतनी ज़्यादा ये कमज़ोर होगी क्योंकि ये टफ है ही नहीं इसको बनना भी नहीं है आपको माइक टायसन बनना है no. तो आपको इनक्रेडिबल हल्क बनना है बट शी इज शी इज टफ एम आई राइट आई नो आई एम राइट 100% बिकॉज हमारे पर्सनैलिटी असेसमेंट जो है इतना फैंटास्टिक है कि मैं आपके चेहरे देख के बता सकता हूँ कि आप कैसे हो एंड समवन लाइक हर मेरा अगर मैं कोचिंग हो और अभी मैंने आपसे मैं मिल चुका हूँ लाइव फर्स्ट टाइम मेरा पूरा मकसद ये होगा इसको इसका जो स्ट्रेंथ है उसको कम करने का तो मैं चाहता हूँ लोग उसका देखभाल करें इसका लुक आफ्टर करें इसके साथ सपोर्ट दें अगर ये इसकी जो नीश है अगर ये इसकी हेल्प करना चाहती है नहीं करेगी ये ऐसे ऐसे करेगी बिकॉज वो सोचेगी अगर मैं हेल्प करेंगी वो गुस्से में आएगी कि आई डोंट नीड योर हेल्प आई कैन डू माय सेल्फ लीव मी अलोन और ये कभी कुछ चीज भूलती भी नहीं है 20 साल पहले 10 रात के 10 बजे जब तुमने ग्रे ट्राउजर्स पहने थे और नेटफ्लिक्स पे ये चल रहा था आपने ये बोला था मुझे कभी नहीं भूलेगी इम्पॉसिबल रिफॉर्मर है कैसे भूल सकती है ये इम्पॉसिबल तो कोचिंग में क्या है अलग अलग किस्म के लोग हैं अगर आप इसको बोलोगे कि अच्छा सुनो एक अच्छा आइडिया है तुम एक बिजनेस प्लान करो और वो प्लानिंग करो उसका फिर हम लोग एग्जीक्यूशन करेंगे कभी नहीं करेगी रिफॉर्मर है इसको बिजनेस प्लान बनाने ही नहीं आता है पूरी ज़िंदगी 50 साल लगेंगे इसको बनाने में फिर भी बोलेगी अच्छा नहीं है लेकिन अगर मैं आया हूँ यहाँ और मैं बोलता हूँ लिसन व्हाट ये बिजनेस प्लान है ये लो इसको एग्जीक्यूट करो फैंटास्टिक करेगी तो मुझे मालूम है इसको ऐसे काम देने चाहिए जहाँ इसको ज़्यादा प्लानिंग नहीं करनी चाहिए पूरी ज़िंदगी प्लान करेगी और फिर बोलेगी ये अच्छा नहीं है ये अच्छा नहीं है
वो कुछ करेगी भी नहीं, लेकिन अगर मैं आऊँ इसके बाद ये प्लान, पहले ये करना फिर ये करना फिर ये करना, फैंटास्टिक करने वाली है। लेकिन इसके आसपास ऐसे भी लोग होने चाहिए, ऐसे लोग होने चाहिए जो उसको रिमाइंड करें कि ये बॉस है, पसंद है इसको बॉस बनना, नो प्रॉब्लम, आई एम हैप्पी विद दैट। लेकिन ऐसे भी लोग होने चाहिए जो इसको रिमाइंड करेंगे ये बॉस नहीं है, मेरे जैसे लोग। और ऐसे भी लोग होने चाहिए नवाज जैसे जो हेल्प करेंगे उसके, सुबह 4 बजे नवाज प्रॉब्लम में हूं, डोंट वरी मैं आ रही हूं, पहुंच जाएगी हेल्पर। ऐसे भी लोग हैं जेमिनी, फोन के जेमिनी बहुत परेशान हो, क्या बोल रही हो तुम, परेशान हो, डू नॉट वरी, अगर मैं आगे पहाड़ भी आ जाए मैं आ रही हूं, और पहुंच जाएगी। और ऐसे भी लोग हैं नैना जैसे, जब भी मिल गए हेलो हाउ आर यू गाइस, आप प्रॉब्लम में हो, वाओ प्रॉब्लम, हुरे माय गॉड प्रॉब्लम, डांस करो, वेरी गुड, आइए जल्दी से आइए, प्लीज कम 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 प्लीज, प्रॉब्लम नैना प्रॉब्लम, यही करेगी वो पीछे बैठी हुई, वहां अजीब है वो, बोलती माय गॉड आरफीन मैंने आज अपनी ड्राई क्लीनिंग खुद दी है, एक्साइटेड सेलिब्रेशन कर रही है। ऐसे भी लोग की जरूरत है, और प्राची जैसे लोग भी जरूरत है, कहाँ गए, पीछे खड़ी हुई है, मैं सबसे प्यार करती हूँ, मुझे खास प्यार चाहिए बस, अगर मुझे प्यार मिल जाए मैं प्यार दूंगी, मैं खुद प्यार हूँ। ऐसे ऐसे घूम रही है पीछे, हाँ ना सर, और इरफान जैसे लोग भी चाहिए जो आएंगे बोलेंगे थोड़ा एक्टिंग करने की कोशिश करो आरफीन आप नहीं जानते हो आरफीन मैं बहुत कमिटेड इंसान हूं, कुछ भी करने के लिए रेडी हूं मैं। ऐसे भी लोग चाहिए, और शेज जैसे भी लोग चाहिए, क्या कर रहे हो इतना, ये क्या बकवास है, इतना क्यों कर रहे हो, इतना करो, अच्छा इतना करूंगा, ये क्या बकवास है, इतना क्यों कर रहे हो, इतना ज्यादा करो, अच्छा वो भी करने वाला हूं, ये क्या इतने बड़े बड़े ख्वाब क्यों देख रहे हो, नीचे लेके आओ पहले, पहले ये तो करो, अगर यही नहीं करोगे तो वहां क्या जा रहे हो, ये तुम बोलते रहते हो 24 घंटे। या अनीश ऐसे लोग, अनीश भी है यहाँ, आएगा ऐसे मुझे देखेगा, शिट भागो यहाँ से, वो आ रहे आरफीन, बिकॉज फोन करोगे अनीश, हाँ अनीश भाई, हाँ सर क्या चाहिए, हाँ मुझे एक टैंक चाहिए, एक मिसाइल लॉन्चर चाहिए, एक आईपैड चाहिए, एक आदमी चाहिए नाइजीरिया में जो गोल्ड नगेट्स बेचता है, नो प्रॉब्लम सर हो जाएगा 1 मिनट के अंदर। ऐसे भी लोग चाहिए, और अक्षत जैसे भी लोग चाहिए जो आप जाओगे इसके पास आप बोलोगे व्हाट इज गोइंग ऑन, Nothing. Why is this not complete? हो जाएगा, कब होगा, हो जाएगा, लेकिन कब होगा, एक ना एक दिन हो जाएगा। ऐसे भी लोग चाहिए, आरजू जैसे भी लोग चाहिए जो आएंगे सर सर मैं बहुत कमिटेड हूं, मैं कुछ भी कर सकती हूँ कोचिंग के लिए, कुछ भी, लेकिन इस वक्त मैं नेटफ्लिक्स देख रही हूँ, तो प्लीज मैं बोल रहा हूँ हर किस्म के लोग हैं। और ऐसे भी लोग हैं जो रोहित जैसे लोग हैं, सर एक फैंटास्टिक आइडिया आया है, जब भी मैं मिलता हूँ एक आइडिया, बस एक आइडिया, आप सोच भी नहीं सकते हो ये आइडिया से क्या होने वाला है। ऐसे भी लोग चाहिए,
फिर अक्षिता भी जैसे भी लोग चाहिए जो आएंगे आपके पास बोलेंगे कि सबके सामने तो मैं बहुत चुप चुप बात करती हूँ लेकिन मेरे हस्बैंड से पूछ लो मैं कैसी हूँ मैं बोल रहा हूँ कि आपको मैं जैसे मैं यहाँ चलता हूँ मैं आपका चेहरा देखता हूँ फर्स्ट ऑफ ऑल गिव दिस टू अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज थैंक यू वेरी मच ये कैसी तालियां हैं कम ऑन गाइस प्रॉपर हाँ मैंने बोला ना उनको अच्छा तो मैं एग्जांपल देता हूँ मैं आपके क्राउड के थ्रू जाने वाला हूँ आई एम गोना लुक एट यू एंड आई एम गोना मैं आपको बताऊंगा आप कैसे हो मैं कोई क्या बोलता था कि कोई नाम दिया था मुझे उस दिन हाँ जादूगर नहीं हूँ ये सब ये कोचिंग है राइट तो ये नहीं बोलना कि ओ माय गॉड ये आदमी किसी का मैं किसी का चेहरा नहीं पढ़ सकता हूँ थैंक यू सो इफ आई कम टू यू फॉर एग्जाम्पल नहीं हाथ ऊपर नहीं करना वरना नहीं होता ऐसे ये इंसान आपका नाम क्या है हाँ साहिब तो साहिब फॉर एग्जाम्पल साहिब का सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि ये बहुत उसको बोलने नहीं आते टू क्वाइट अगर उसके माइंड में कुछ है वो ऐसे दबेगा मोस्ट लाइकली पीस मेकर है डिसीजन नहीं बनाते हैं एक्शन नहीं लेते हैं रिस्क टेकर नहीं है इसको मैं लैंग्वेज थोड़ा कंट्रोल करना पड़ेगा मुझे कोशिश कर रहा हूँ लेकिन इसको मतलब उल्टा के एक लात की ज़रूरत है बेसिकली राइट बिकॉज हाँ थैंक यू राइट बिकॉज ये असल में इसके अंदर डिज़ायर है लेकिन डर बहुत है रिस्क टेकर नहीं है इसको सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है हमेशा सपोर्ट चाहिए अगर सपोर्ट मिल गया बहुत आगे जाएगा लेकिन सपोर्ट मिलेगा ही नहीं इसको बिकॉज जब तक आप इंडिपेंडेंट नहीं हो गया इम्पॉसिबल इसकी सबसे बड़ा प्रॉब्लम है बात नहीं करते स्पीक आउट अगर नहीं बोलना है तो नहीं बोलेगा ही नहीं हाँ नो प्रॉब्लम ओके सर थैंक यू सर करेक्ट करेक्ट हाँ तो आप क्या करोगे इसके बारे में कोशिश करूँगा चीज़ों के बारे में कोशिश से तो कुछ होता ही नहीं आपको भी मालूम है मुझे भी मालूम है क्या करने वाले तभी स्पेसिफिकली क्या करोगे आप जितना हो सके उतना इंटरेक्शन करूँगा लोगों से कैसे तो करो जाके दस लोगों से बात करो दस लोगों से नहीं इनसे ये तो आपको दोस्त लग रहा है मुझे अच्छा हाँ कंफर्म श्योर नहीं मारेंगे तो ये डर रहा क्यों है ये कोचिंग का सिचुएशन ये है जैसे ये इसके बारे में सोच रहे कि अगर मैं बात करूँगा तो क्या बोलूँ मैंने कभी लड़की से बात नहीं की है किसी ने आपको रोका है बात करने में किसी ने आपको जेल में डाला था नहीं पीटा था बचपन में कि लड़की से बात नहीं करना तो क्यों नहीं करते हो बात बस पहले से लोगों ने डिस्टेंस मुझसे मेंटेन किया है आप से? नहीं आपने मेंटेन किया या उन्होंने नहीं उन्होंने मेंटेन किया कैसे मालूम है उन्होंने किया आपने कैसे मालूम आपने नहीं किया बट मैं जब प्राइमरी में था मतलब फर्स्ट टू फोर्थ तो लोग बता रहे मुझे डिस्टेंस बनाते थे मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि हमको क्या मालूम है कि आपने डिस्टेंस बनाया मैं ट्राई करता था हाँ आप क्या करते थे ट्राई करते थे बात करने की कोशिश करता था मतलब हाय हेलो तो वो आपसे क्यों भागते थे आपके अंदर कुछ है आई डोंट नो बट शायद मैं थोड़ा डिफरेंट दिखता हूँ शायद इसलिए उनको लगता आप डिफरेंट कैसे दिखते हो आपके पास दो आंखें एक नाक है ऐसा वो लोग सोचते थे ऐसा वो लोग सोचते थे आप इमेजिन करो राइट ये गलत नहीं बोल रहा हूँ मैं थोड़ा हंस रहा हूँ लेकिन इसके माइंड में ये सोच रहे कि लोग सोचते हैं कि मैं डिफरेंट दिखता हूँ मैं कौन सी एज की बात कर रहे हो फर्स्ट टू फोर्थ तो दैट इज व्हाट एज चाइल्डहुड राइट अभी आपकी एज क्या है 19 अभी भी ये आइडेंटिटी इसने अपने आप में रखी हुई है थिंक अबाउट दैट और नेक्स्ट 20 जब इसकी शादी होगी तो भागेगा फिर ऑफकोर्स भागेगा कल किसने देगा वैसे रिश्ता आएगा बोलेगा भाई मैंने कभी बात नहीं की है फिर बोलेगा कि शायद वो सोचे कि मैं अजीब हूँ मैंने मेरे अंदर कुछ बात मतलब सी जो आप सोचते हो वो आपको दिखेगा स्मार्ट आदमी है स्मार्ट का है यस शायद थिंक राइट मेरे माइंड में स्मार्ट है गुड लुकिंग इसका हेयर स्टाइल मैं थोड़ा बदलूं अगर मैं अभी कर सकता मैं अभी बिगड़ता है शायद करूँगा देखते हैं अभी राइट अगर इसके मैं हेयर स्टाइल थोड़ा बदलूँ पूरा शाहरुख खान को भी शाहरुख खान का भी बाप होगा ये इट्स ट्रू स्मार्ट गाय इज गुड लुकिंग राइट आई डोंट थिंक सो एनी हेयर जेल एनीवन गिव मी अभी करते हैं इसका हेयर स्टाइल बोलते हैं वाइट विल डू इट नाउ राइट मैं क्या बोल रहा हूँ कि इसका सेल्फ इमेज और इसका एक्सटर्नल इमेज में इतना फर्क है हाँ वो तो है तो क्या कर एटलीस्ट वो बोल रहा है तालियां प्लीज एवरीबॉडी राइट
इसका सेल्फ इमेज और इसके अपने इमेज में इतना फर्क है. ये लाइफ में कुछ करना चाहते हो? सब करना चाहते होते. नहीं, मैं सबकी बात नहीं कर, मैं आपकी बात कर रहा हूँ. आप सबकी क्यों बात? 100% पीस मेकर है, 100%. हाँ, करना चाहते हो, हाँ या ना? एक्चुअली आइडेंटिटी का फर्क है ना, मतलब हम जो सोचते हैं कि हमारी आइडेंटिटी है. मेरे भाई, हाँ या ना, कुछ करना चाहते हो? हाँ. थैंक यू, दैट्स व्हाट आई वांट टू नो. अब क्यों करना चाहते हो, कैसे करोगे, अलग बात है. राइट, आने से पहले सोचा था कि नहीं, मतलब मेरे को नहीं उठाना चाहिए सर, ऐसे सोचा था. लेकिन पहला मैं ही उठा गया दूसरे से. रिकॉर्ड कर सकते हैं कोई? ये एक सेकंड, कोई रिकॉर्ड कर सकता है? हाँ, वो रिकॉर्ड कर रहे हैं. इसको देखो, अब इसको रिकॉर्डिंग की पड़ी हुई है. नहीं, मतलब एज इन मैं आपको शायद. अच्छा, या या या, ओह शिट, बैठो यहां भाई. सेट, sit down. ये आपने मास्क अपने चिन पे क्यों लगाया हुआ है? नहीं, उसका ऊपर कर दूंगा सोचा था. राइट, ओके. एक्चुअली मैंने कोई जेल नहीं लगाया वैसे. ओ भाई, मैं हेयर स्टाइलिस्ट नहीं हूँ बाय द वे. I don't know. आपका हेयर ड्रेसर बहुत बकवास है. नहीं, मैं बाल नहीं बनाता हूँ. तो बनाओ ना, क्यों नहीं बना रहे हो? नहीं आता. मैं सीधे से हाथ से घुमा देता हूँ बस. हाँ, तो घुमा. I don't know. Looking good, right? लोग सोच रहे हैं कि मैं कोचिंग सेमिनार के लिए ये हेयर ड्रेसिंग सेमिनार बन गया. राइट नाउ, लुक, यू लुकिंग स्मार्ट मैन. लुक, अभी इसकी थोड़ी बियर्ड स्लाइटली ट्रिम करना है, वो मैं नहीं करने वाला हूँ. सॉरी, बट लुक, ही इज लुकिंग गुड मैन. Hi, Anna. Yes. Yeah. Any single ladies in the house? Achhe lag rahe. Aapki age 19 hai, right? Aapka naam Saim. Saim ka kya matlab? Agar Islamic mein dekhe to roze mein, ya agar English mein dekhe to honest. Acha, to aap honest ho? Pata nahi. See, मैं आपको एक फैंटास्टिक एग्जांपल दे रहा हूँ. ही 19, इसके आगे पूरी जिंदगी भरी हुई है. इसके क्वेश्चंस में कोई एक क्वेश्चन में भी सर्टेनिटी नहीं है. मैं बोल रहा आप ऑनेस्ट हो, बोल रहे मे बी आप हो ऑनेस्ट, राइट? जो हम सोचते हैं वो हम होते नहीं ना कभी कभी, हमेशा हमारे दिमाग में. भाई, तुम फिलोसोफर हो क्या? नहीं, शायद हो सकते. दो, शायद. हाँ का ना का कभी जवाब देगा नहीं यार. घर वाले भी यही बोलते, शायद शायद में रह गया तू. घर वाले भी यही बोलते, शायद शायद में रह गया तू बस. तो घर वाले को भी आप छोड़ो, बिकॉज वो तो बोलेंगे घर सब. मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आप 19 हो, इसके पूरे माइंड में इनडिसाइसिवनेस है. बस सी, ऑब्वियसली ये एम्बिशियस आदमी है, वरना आता नहीं यहाँ. क्यों आया यहाँ सुबह उठ के? 19 ईयर ओल्ड, वो तो घर में लेट सोया होगा जैसे बाकी 19 में, मतलब नींद में है, लेकिन ये आया है यहाँ. लेकिन इसकी जो कंफ्यूजन है, बहुत प्रॉब्लम में आएगा ये आदमी. कुछ करेगा? 1 करोड़ दफा सोचेगा, कर सकता हूँ नहीं कर सकता, कर सकता हूँ नहीं कर सकता हूँ. कुछ नहीं करेगा. फिर बोलेगा, ओ मेरा फॉल्ट नहीं है, लोग मुझे पसंद नहीं करते हैं, मेरे माँ बाप ऐसे मुझे बोलते हैं, घर वाले भी ये बोलते हैं. सबको ब्लेम कर रहा है. देखा, अभी घर वाले को ब्लेम करने लगा. नहीं, एक्चुअली मेरा ही फॉल्ट है. ओके, आप ऐसे ही बोल रहे हो मुझे कि खुश करने के लिए या रियल? खुश करने के लिए नहीं. तो आपका क्यों, अगर आपको बोलते हैं, क्या कर रहे हो आप? एक्चुअली मैंने आपके इसके पहले के ऑनलाइन सेशंस देखे हैं. तो आप क्या कर रहे हो, क्या करोगे लाइफ में? इतना स्मार्ट लग रहा है, लुकिंग गुड मैन. घर जाके अपने हेयर स्टाइल दोबारा नीचे नहीं करना,
वही करेगा, मुझे मालूम है, जाने से पहले जाएगा बाथरूम में, बिकॉज ये ऐसे क्यों करता है, बिकॉज ही डजंट वांट टू लुक अट्रैक्टिव. क्यों नहीं अट्रैक्टिव लुक करना चाहता है, बिकॉज लड़कियों से बात करनी पड़ेगी फिर, वो तो इम्पॉसिबल था. मैकेनिकल में वहाँ पे लड़कियाँ नहीं होती है. आई एम सेकेंड ईयर मैकेनिकल, और मुझे उसकी यही बात थोड़ी और ज़्यादा पसंद है. मेरे भाई आप मैकेनिकल में हो, लेकिन पूरी दुनिया में तो है लोग, है ना, आप लोगों से मिलते हो आप. नहीं, मैं ज़्यादातर घर पे रहता हूँ. तो आप अगले 5 साल में क्या करोगे? पहले तो अपना बी मैकेनिकल कंप्लीट करूंगा. हाँ, वो उसके बाद क्या करोगे? उसके बाद जॉब्स के लिए ट्राई करूंगा. और क्या? उसके बाद क्या करोगे? जॉब मिला तो ठीक, नहीं मिला तो और ट्राई करूंगा. क्या ट्राई करोगे? डिफरेंट चीज़ है. क्या? अभी मैकेनिकल के साथ साथ मैं डेटा एनालिस्ट का कोर्स भी कर रहा हूँ. है डेटा एनालिस्ट. अच्छा, मैकेनिकल इंजीनियरिंग तो बिल्कुल वेस्ट ऑफ टाइम है, आपको मालूम है ना. हाँ, वर्स्ट टाइम है मैकेनिकल, इसलिए नहीं, मतलब उसमें कुछ फ़ायदा नहीं है, कुछ होने वाला नहीं है. मैकेनिकल इंजीनियरिंग डेड इंडस्ट्री बन गई है. तो क्यों कर रहे हो? अभी बोल, मैं वापस हंस हो गया. एक्चुअली मेरे मामू जो है वो कंप्यूटर इंजीनियर है, तो मेरे को सजेस्ट किए कि तू मैकेनिकल, क्योंकि आई हैव अ वीक आई साइट. तो बोले तो कंटिन्यूस कंप्यूटर स्क्रीनिंग करेगा तो उससे प्रॉब्लम हो जाएगी. अगर आपकी आई साइट वीक है तो उसको ठीक करा दो. बचपन से वीक है. लेकिन फिर भी आप ठीक कर सकते हो ना, आपको मालूम है. आपकी आई साइट शॉर्ट है या लॉन्ग है? लॉन्ग. मतलब आपको दूर का दिखता है? नहीं दिखता है. हाँ, फिर आप लेजिक कराओ, कल आपकी आँखें ठीक हो जाएंगी 2 मिनट के अंदर. तो कैसे? ऑप्टिशियन के पास जाओ और बोलो मेरी आंखें ठीक करो. पांच मिनट में एक लेजर यहाँ मारेंगे, एक यहाँ मारेंगे, खत्म. बहुत कॉस्टली होता है. ओह, तो क्या कॉस्टली है? तो अफोर्ड नहीं कर सकते. सिंपल, अफोर्ड नहीं कर सकते हो तो उसके बारे में क्या करोगे? पहले मनी जमा करूँगा. मतलब कैसे करोगे? जॉब करके या फ्रीलांसिंग. जॉब करने से कुछ पैसा जमा कर किया कभी किया किसी ने लाइफ में? नहीं किया. तो फिर आप कैसे करोगे? See, what I'm trying to say, आप सोचो मैं क्या बोल रहा हूँ. इसने अपना पूरा प्लान बता दिया. इसका प्लान गारंटीड फेलियर का है. कुछ जो मैंने सुबह बताया ना, उठो सुबह, दान ब्रश करो, यही करने वाला है 25 साल तक. और खुश भी है, देखो हंस रहा है. राइट? हाँ, दस यूज़ डू. उसके मामा ने बोला कि वो आंखें खराब है तो कंप्यूटर के आगे नहीं, टीवी देखना, मोबाइल देखना पूरा दिन, लेकिन कंप्यूटर के आगे नहीं बैठना. लॉजिक सबको मालूम है. अगर आपके आंखें खराब हैं फिक्स कर सकते हो. अगर आपकी आंखें दोनों खराब हैं लेंस बदल दो. अगर इतना प्रॉब्लम है आपको, ग्लासेस पहन लो. इतना खराब नहीं है. क्या? इतना बुरा तो नहीं है. आपको दिख रहे हैं यहाँ लोग? बहुत क्लियर नहीं, बस अगर फ्रंट के. आप तो बहुत खुश नसीब आदमी हो. मालूम है, मतलब बहुत लोग ये ज़्यादा भी दूर के होते हैं. सी, इसके लाइफ में पूरा लिस्ट ऑफ एक्सक्यूजेज है. जैसे मैं इसके बारे में बात करूँ, आप अपने बारे में भी सोचो. अभी ये तो 19 है, इसके पास तो एक एक्सक्यूज भी नहीं होना चाहिए. पैसा नहीं है तो भाई 19 हो, कमाओ से कुछ नहीं होगा. स्किल तो लर्न करनी पड़ेगी ना. स्किल से कुछ नहीं होगा. मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ. ये पकड़े, यू कैन टेक योर मिरर बैक. नवाज, थैंक यू मैम. मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ. इसका पता है मुझे. एप्पल ट्री, ठीक है? यस. ये आपका मनी, रिलेशनशिप्स, स्पिरिचुअलिटी, करियर, से फैमिली, फ्रेंड्स. आपको मनी अच्छा बनाना है इस साल, अगले साल, तो आपको, आपने बोला था आपको स्किल की जरूरत है, करेक्ट?
और क्या आपका क्वेश्चन क्या था? आपने बोला आपको पैसा बनाने के लिए आपको स्किल की जरूरत है, और क्या क्या चाहिए आपको पैसा बनाने के लिए? माइंडसेट। माइंडसेट, और माइंडसेट का क्या मतलब होता है? क्या माइंडसेट क्या डिवाइन कैसे करूं? माइंडसेट का क्या मतलब है? पैसा कमाने की सोच, मतलब पैसा कमाने की सोच। मैं सोच रहा हूँ पैसा कमाना है। नहीं वैसे नहीं होगा। हाँ तो फिर क्या और क्या चाहिए पैसा बनाने के लिए? स्किल, पैसा बनाने के लिए पैसा चाहिए। हाँ पैसा होने पैसा। ओके लेट्स से पैसा। और क्या? दोस्त। दोस्त। कॉन्टैक्ट्स। हाँ कॉन्टैक्ट्स। कॉन्टैक्ट्स। और क्या? कॉन्टैक्ट्स और ओके राइट। सो अगर आपके पास पैसा है, आपके पास दोस्त है, आपके पास कॉन्टैक्ट है, आपके पास स्किल है, आप गारंटी में पैसा बना सकते हो? 100% गारंटी? 100% गारंटी क्यों नहीं? सब कुछ है आपके पास। एग्जीक्यूट करना इंपॉर्टेंट है ना? हाँ एग्जीक्यूट करना इंपॉर्टेंट है ना? ओके एग्जीक्यूट भी कर लिया, ये लो एग्जीक्यूट। आप गारंटी है? आप गारंटी है। क्या गारंटी है? क्यों गारंटी है? अगर एग्जीक्यूट हो गया प्रॉपरली, अगर आपने एग्जीक्यूट गलत कर लिया तो वापस ट्राई करूंगा। तो गारंटी नहीं ना फिर? तो गारंटी का क्या टेक्निक है मैं आपको बताता हूँ। गारंटी है, गारंटी तो हो सकता है। सी आपने, आप इमेजिन करो ये इंसान, एक कंपनी है, कंपनी का नाम है साइम, साइम इनकॉर्पोरेटेड। आप साइम के पास आते हो, 19 ईयर ओल्ड कंपनी है, 19 ईयर से एस्टेब्लिश है। साइम के अकाउंट्स में जीरो है, पैसा ही नहीं कमाते। साइम का फ्यूचर प्लान, कंपनी का प्लान, साइम इनकॉर्पोरेटेड का अगले 5 साल का प्लान, खाली एक वर्ड है शायद, मैं शायद ये करूँगा, मैकेनिकल इंजीनियर बनूंगा, जाके बाकी 1 करोड़ लोग मैकेनिकल इंजीनियर बन रहे हैं, उसमें कोई फर्क नहीं है। जॉब करूंगा, बाकी भी सब लोग यही कर रहे हैं। तो साइम इनकॉर्पोरेटेड में आप लोग पैसे डालोगे? मैं तो नहीं डालने वाला हूँ, कोई गारंटी नहीं है, मैं क्यों डालूँ? लेकिन अगर साइम एप्पल बन गया, एप्पल कंप्यूटर्स, तो एप्पल ने तब काम शुरू किया था, यहाँ किया था या एक गैरेज में किया था? गैरेज में किया था। लेकिन जब वो गैरेज में थे, वो किस चीज़ के बारे में सोच रहे थे कि हाँ देखो कोशिश करेंगे साइम जैसे, देखेंगे क्या होगा? या एप्पल ने अपनी सोच में सोच अपन अपनी सोच में बिगिनिंग से, जब वो गैरेज में थे, गैरेज में वो बैठे हुए थे, उन लोगों ने $1 बिलियन कंपनी के बारे में सोचा था या नहीं? सोचा था या यहां सोचा था या यहां सोचा था? आप तो अब 19 ईयर ओल्ड हो, उनके पहले साल से स्टीव जॉब्स ने बोला कि मैं ऐसा कुछ बनाने वाला हूं जहां पूरी दुनिया हिल जाएगी। तो अगर आपकी सोच नीचे अंदर से स्ट्रांग है तो आपका रिजल्ट गारंटीड है। ये उल्टा कर रहा है। यू नो व्हाट, मैं 19 हूं, मेरे आसपास लोगों ने बोला मैकेनिकल इंजीनियर बनो, मेरा अंकल ने बताया तो वो तो सच होगा। मुझे नहीं मालूम मैं अंकल की हिस्ट्री क्या है, कितना सक्सेसफुल वो है, मेरा प्रेडिक्शन है कि इतना ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं है, वो जॉब है, घर चला रहे, तो उसे एडवाइस ली उसे, नथिंग रॉन्ग विद दैट, नो प्रॉब्लम, नो डिसरिस्पेक्ट, लेकिन मैं तो एडवाइस ही लेता उसे। मैं क्यों लूँ उसे एडवाइस? वो एग्जांपल है, मे बी नॉट। नंबर वन इसकी सोच ये कि 19 हूँ, जॉब लूँगा, फिर पैसा कमाऊँगा, फिर अफोर्ड नहीं कर, अभी से बोल रहा आई कान अफोर्ड इट। तो मतलब इसकी सोच में ट्रांसफॉर्मेशन की ज़रूरत है। और यहाँ लोग बोलेंगे हाँ मैं पॉजिटिव सोचूंगा, रबिश, बकवास, पॉजिटिव थिंकिंग से कुछ होने वाला नहीं है। मैं नेगेटिव सोचता हूँ हमेशा। हाँ तो आप नेगेटिव भी नहीं सोचो ना भाई। मैं सोच रहा हूँ कि आप नेगेटिव सोचोगे, नेगेटिव सोचने से क्या होगा, आप कुछ नहीं करने वाले हो। मेरा क्या मतलब है कि अगर आप यहाँ काम कर रहे हो, यहाँ काम कर रहे हो, अगर मैं इसके बाल बनाता हूँ परफेक्ट, अच्छा इसका बना दिया मैंने, स्मार्ट लग रहा है, लेकिन यहाँ वीक है, यहाँ कमज़ोर है, तो अगर यहाँ इतना खूबसूरत भी लगेगा, अगर अंदर से कमज़ोर है तो इसकी खूबसूरती कभी नहीं दिखेगी, कॉन्फिडेंस नहीं आता है।
आपने कभी कभी लकी अली को जानते हो आप? लकी अली को मेरा बहुत अच्छा फ्रेंड है. अगर उसने कोई फटे हुए कपड़े भी पहने हैं वो फिर भी अमीर सक्सेसफुल लगता है. मुझे नहीं मालूम है क्यों, कि जो इंसान स्ट्रांग है इंटरनली वो जब कपड़े भी पहनते हैं कुछ दिखता है वो. यू कैन टेल समबडी, अगर किसी ने आपका सूट बोरो किया हुआ है आपको पता चल गया कि इसका खुद का सूट नहीं है. क्योंकि हमारे पर्सनैलिटी में ये वाला हिस्से में, ये वाले हिस्से में ज़्यादातर लोग आजकल कर रहे हैं ब्यूटीफुल मेकअप, हैंड बैग, गाड़ियाँ, बंगले, लुक एट मी हाउ गुड आई एम, लेकिन यहाँ नीचे वीक. इसका हिसाब भी यही है, क्योंकि ये 19 है और इसके इसकी सोच में शायद शायद मे बी कोशिश देखेंगे नेगेटिव. इसकी जो सोच यहाँ चल रही है कौन सा फल निकलने वाला है? सेम फल जो सबका है. हम इससे बात करेंगे 40 साल के बाद, बोलेगा ओ बहुत मेहनत की थी मैंने लाइफ में, मैकेनिकल इंजीनियर में था लेकिन मेरी गलती नहीं है, जब मैं 4 साल का था लोग मेरे से भागते थे. यही कहानी सुनाएगा मुझे? नहीं एक्चुअली अभी ये सोच नहीं मेरी. अभी तो सोच थी 5 मिनट पहले. वो मतलब बता रहा था कि पास्ट में ऐसा हुआ तो मैंने उस डिसीजन पर. मैं क्या बोल रहा हूँ, अगर आप पास्ट के बारे में ऐसे बोल रहे हो तो ये आपका प्रेजेंट भी है, वरना आप बात भी नहीं करते उसके बारे में. जी लोगों का अगर आप देखना है उसकी लाइफ कहाँ है, आप देखो वो कहाँ किस चीज़ के बारे में बात करते हैं. अगर मैं आपसे मिलूँ अभी और आप अपना टाइम बता रहे हो कि ये हुआ था, ये हुआ था, ये हुआ था, ये हुआ था, मुझे मालूम है आपका स्टेट लो है. अगर आप फ्यूचर के बारे में बात करोगे मुझे मालूम है आपका स्टेट हाई है. इससे फ्यूचर के बारे में कुछ बात की अभी तक? नन, जीरो, जीरो. थोड़ी सी बात तो की थी. हाँ थोड़ी सी बात तो की थी. अच्छा थोड़ी सी की है. हैप्पी? खुश? तो उससे क्या होगा, थोड़ी सी क्या होगा? मैं क्या बोल रहा हूँ कि आपके अंदर कैपेबिलिटी है, आपके अंदर ड्राइव है, एम्बिशन है, सब कुछ है. मुझे मालूम है आप यानी वरना यहाँ नहीं आते, आप आए हो. लेकिन यहाँ और हम कोचेज का काम क्या है, यहाँ काम करना या यहाँ? हम यहाँ काम करते हैं. इट्स ब्यूटिफुल इनविजिबल. और मैं आपको बताऊंगा मेरा एक सिस्टम, एक प्रोसेस जो फैंटेस्टिक है, जो नॉट 99% 100% ट्रांसफॉर्मेशन का गारंटी है. मुझे मालूम है, आपको बताऊंगा मैं. लेकिन मैं क्या बोल रहा हूँ कि आप लोग यहाँ आए हो, आप अपनी लाइफ में कुछ करना चाहते हो, आप सोचो आपकी लाइफ, आपके रिलेशनशिप, आपकी इनकम. आप रिलेशनशिप के बारे में बात करते हैं, इमेजिन आपका रिलेशनशिप अच्छा करना चाहते हो, बहुत अच्छा, तो आप क्या करोगे? पूरा दिन गिफ्ट दोगे, डायमंड्स दोगे, हॉलीडेज दोगे, ये दोगे. तब ये कम खत्म हो गया, आपका रिलेशनशिप टॉयलेट में चला गया. लेकिन अगर आपकी सोच रिलेशनशिप के बारे में फैंटास्टिक है तो आपको कुछ करने की भी जरूरत नहीं है उसको प्रूव करने के लिए. लेकिन यहां गड़बड़ है, दया है. अगर आप ये नहीं बदलोगे तो साइम जैसे 25 साल के बाद सेम ही रहेगा, सेम रहेगा. वो मुझे खुद बोल रहा है. देखो कुछ दिन पहले डिस्कवर किया सब मैंने, मतलब आपके ऑनलाइन सेशंस में देखे चीज डिस्कवर किए मैंने, मतलब के तो क्या करोगे? हुआ है वो मेरी वजह से हुआ है. आप क्या करोगे फिर? आप इंडिया में रहते हो, लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी, लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी. अगर आप लोग अंधे हो और आपको दिख रहा नहीं यही है कि आप कहाँ हो अभी, से आपकी रोड्स में शायद खड्डे होंगे और शायद आप जब ट्रेन में जा रहे हो लोग पॉटी भी कर रहे हैं साइड पे. सो अपॉर्चुनिटी फुल है यहां. अगर आप मुझे बोल रहे हो कि कहाँ है अपॉर्चुनिटी, माई गॉड समथिंग इज रॉन्ग. अगर मैं 19 होता और इंडिया में, ओह माय गॉड, अनबिलीवेबल प्लेस. कुछ भी कर सकते हो. क्यों नहीं कर रहा? कर रहा हूं. क्या कर रहा? डेटा एनालिटिक्स में मतलब है पॉसिबिलिटी. ओ भाई डेटा एनालिटिक्स को मारो गोली. राइट डेटा एनालिटिक्स सब ठीक है, मैं इसकी बात कर रहा हूं, इसकी बात कर रहा हूं. अच्छी डेटा एनालिटिक्स यहां है, मैं इसकी बात कर रहा हूं. यहाँ आपका फोकस होना चाहिए. मैं गारंटी से बोल रहा हूँ कि जितने भी लोग यहाँ हैं, अगर आप मेरे साथ आके कोच बनो, 3 महीने के लिए कोच बनो, 1 साल के लिए बनो,
और मेरा मकसद खाली एक ही होगा, या मैं करने वाला हूं, मैं क्या करूं यहां, मैं बोलूंगा ओ आप $1 million बना सकते हो, अगर आपके अंदर यकीन ही नहीं है बनाने का, आप कैसे बनाओगे, मैं क्यों बताऊंगे $1 million। मैं क्या बोल रहा हूं कि अगर हम लोग ये वाला एरिया बदलेंगे, आपका ये जो भी आपका ट्री है, मैं नहीं बोल रहा हूं कि ईजी होगा, आप आराम से पहुंचोगे, ये सच नहीं है, हर चीज़ में मेहनत है, लेकिन अगर आप थोड़ा गिरोगे आप वापस बाउंस होगे। मुहम्मद अली का नाम सुना, बॉक्सर जो है, उसकी कभी फाइट्स देखे हैं आपने, प्लीज़ वॉच उसके इंटरव्यू सुनो, उसका पूरा बॉक्सिंग मैच यहाँ था, रिंग में जाने से पहले उसको मालूम था वो कब जीतेगा कैसे जीतेगा, इसको सब मालूम था, क्योंकि जिंदगी की जो जीत है या नहीं है, ये आजकल का जो सिस्टम चल रहा है कि लुक एट मी हाउ रिच आई एम, बुलशिट, बिकॉज रियलिटी या है। इस जैसे इंसान जो 19 है, एम्बिशियस है, स्मार्ट है, कुछ करना चाहता है लाइफ में, लेकिन इसके आसपास मैं लिख के बोल रहा हूँ अच्छे लोग हैं, ऑफ कोर्स नो क्वेश्चन, लेकिन माइंडसेट का फर्क है, हाँ माइंडसेट का फर्क है, माइंडसेट का फर्क है, और जब तक आप ऐसे लोगों के बीच में रहोगे, आप उनको प्यार करो, मोहब्बत करो, नो प्रॉब्लम, लेकिन अगर आपका फ्रूट अच्छा नहीं बन रहा है, दूसरे दोस्त बनाओ, वरना बोलोगे ओ मेरी वजह से ही, मेरे अंकल ने बोला है, अंकल ने बोला है तो अंकल ने क्यों बोला है। मैं बोल रहा हूँ कि आपके आसपास कितने लोग हैं जो एम्बिशियस हैं, लाइफ में कुछ कर रहे हैं, जो आगे बढ़ना चाह रहे हैं, ऐसे हैं लोग? मेरा भाई। आपका भाई, उसके अलावा? घर में तो और इतना कोई नहीं है। दोस्त? दोस्त मैं ज़्यादा दोस्त नहीं मेरे। हाँ? ज़्यादा दोस्त नहीं है। ज़्यादातर? ज़्यादा दोस्त नहीं है। ज़्यादा क्या नहीं पूछा, ज़्यादा ही कम, एक है? एक एम्बिशियस दोस्त, हाँ एक है, मतलब कॉलेज में मिला। सी मैं क्या बोल रहा हूँ कि ये indecisive, peacemaker है, guaranteed peacemaker है, मेरे personality type में। नहीं झगड़ा भी करता हूँ बहुत। हाँ? अगर कभी होता है तो झगड़ा। peacemaker का मतलब ये नहीं कि आप झगड़ा नहीं करते हो। पीस के मतलब कि कभी decide, कुछ decide ही नहीं करते हो। मैं क्या बोल रहा हूँ कि oh my god, see आजकल की training program, मैं दिखाता हूँ, तू आप आज एक seminar में आओ यहाँ, आपकी life नहीं बदलेगी आज, sorry, because मैं झूठ नहीं बोलूंगा, लेकिन सेमिनार भी जाते हैं, दो दिन का सेमिनार, सेमिनार में आपकी लाइफ बदल जा गई, बुलशिट, दो दिन में कुछ नहीं बदलने वाला है, आपको जिम जाना है, आपको मेंटल मसल यूज करना पड़ेगा, तो या इसको चेंज करने का, मैं 19 ईयर से इसका प्रोग्रामिंग चल रहा है, इसका प्रोग्रामिंग में एन कोड्स हैं, नेगेटिव कोड्स, इनके प्रोग्रामिंग में बेस लाइन नहीं मालूम है, बताऊँगा आपके बाद में क्या है, इसके आउटकम क्लियर नहीं है, इसको मालूम ही नहीं कौन सा फल ये बनाने की कोशिश कर रहे हैं, इसको मालूम भी नहीं है, कुछ आइडिया ही नहीं, खाली है जॉब करूंगा, डिग्री लूंगा, वो तो सब करते हैं, उसमें तो कुछ फ़ायदा ही नहीं है, बिल्कुल फालतू वेस्ट ऑफ टाइम है। यहाँ कितने लोगों के, कितने लोग ग्रेजुएट हैं यहाँ? देखो 50% रूम ग्रेजुएट, कॉमन, नॉर्मल, बिग डील। 30 साल पहले अगर आप ये क्वेश्चन पूछते हैं, उसमें से 2-3 लोग हाथ ऊपर करते हैं, आप सबके पास डिग्री है, क्या फ़ायदा है? इसके अलावा और क्या चाहिए हमको? ये चाहिए। आप कोई भी कंपनी में जाओगे, आपका वो माइंड चेक करेंगे पहले कि लीडरशिप क्या है, टीम बिल्डिंग है, ये है वो है, आपके एजुकेशन का आजकल कोई वैल्यू नहीं है, आई एम सॉरी नॉट बीइंग नेगेटिव, आपने डेटा एनालिटिक्स कर लिया, आप क्या करोगे? कंपनीज को अप्रोच करूंगा। आपके अब वो क्यों काम करेंगे आपके साथ, आपकी क्या खासियत है, क्या क्या रीजन है जिनकी वजह से वो फॉल डाउन हो रहे या चीजें प्रॉब्लम हो रही है उन चीज में, क्योंकि अभी डेली डेटा एनालिसिस तो हजारों लोग कर रहे हैं अभी, आप ऑनलाइन जाओ, इमर्जिंग फील्ड है ना, एक नई फील्ड है डेटा एनालिसिस, अभी इंडिया में इतनी फेल, मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ, इमर्जिंग फील्ड यहाँ है, लेकिन जैसी आपकी सोच है अभी, उसकी वजह से आपकी कामयाबी रुकेगी, और यहाँ भी कितने भी, अगर आप में से कितने लोग हैं जो अबव 24 साल के ऊपर है और आपके पास फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हैं, हाथ ऊपर कीजिए, ऑनेस्टली हाथ ऊपर कीजिए, हाई वेरी हाई, इसका क्या मतलब है? दिस इज द प्रॉब्लम, या नहीं प्रॉब्लम, मेहनती लोग हैं, मुझे मालूम है मेहनत करते होगे, हार्ड वर्क, एनर्जी, डेडिकेशन, फ्रूट क्यों नहीं आ रहा है आपसे, या प्रॉब्लम या कितने लोग हैं जो
relationship challenges. Hamesha problem hoti relationship mein. Hands up. Don't be shy. Koi nahi dekh rahe. Right? Problem yahan hai. Yahan nahi hai. Aap mein se kitne log hain jo job mein kabhi satisfied nahi hai. Matlab fed up ho gaye job se. 99% ye problem hai. Aap mein se kitne log hain jo angry hai duniya se gusse mein hai. Okay? My God, kya ho raha hai? Do teen ya problem yahan hai. आप में से कितने लोग हैं जो फैमिली फ्रेंड्स आपको समझते ही नहीं है. आप कुछ भी करो वो नहीं समझते आपको. प्रॉब्लम यह है. सी फैमिली प्रॉब्लम नहीं है, यहां प्रॉब्लम है. ऑनेस्ट आंसर देना मुझे यहां सच वाला. आप लोग कितने लोग समझते हैं कि इंडिया में सच बोलना अच्छा दिल से, ये मुझे खाली पैट्रियोटिक आंसर नहीं देना. कितने लोग समझते हैं कि इंडिया लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी है, genuinely believe karte. Okay, good. Thanks for the answer. Balance of you, yeah hai. Yeah, kitne log sochte hain ki land of opportunity hai, lekin aap kuch kar rahe nahi ho uske bare mein. Haath upar karo. To aap nahi believe karte ho. Sorry. Kaga land of opportunity hota hai, main kya karta hai? Main opportunity leta, kuch karta hai main. Sir, aapki soch mein problem hai. Yeah, kitne log hain jitne bhi paisa kamate hain, unka bank balance low rehta hai. यहाँ प्रॉब्लम है. सी आप कुछ भी कर लो, आप बोलेंगे मनी सेविंग कोर्स में जाऊंगा, मनी अट्रैक्शन कोर्स में जाऊंगा, इस कोर्स में जाऊंगा, कुछ फायदा नहीं है. बिकॉज अगर आप यहाँ ठीक नहीं करोगे, ये हमेशा मेरे साथ हुआ था पिछले फर्स्ट 10 ईयर्स के लिए. मेहनत पे मेहनत पे मेहनत पे मेहनत कर रहा हूँ और पैसा ही नहीं है मेरी जेब में. मैं सोचूँ ये क्या प्रॉब्लम है, बिकॉज प्रॉब्लम यहाँ था. अब सोचो मैं क्या बोल रहा हूँ आपको. हम कोचेस यहाँ काम करते हैं, जो नकली कोचेस हैं ना, नकली वाले, वो बोलेंगे आओ कम 20 किलो वेट लॉस 10 दिन में. बुलशिट. वेट लॉस भी यहाँ है अगर आप